المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على المهيمن على رسله والخاتمة لأوصيائه والشافعة إليه والمكينة لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف لأبي القاسم محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في أرض روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه فداء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم لا كراهة في الدين قد تبين الرشد من الغي صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اجمعین. سب سے پہلے تو آپ سب کو 8 ربیع الثانی روز ولادت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کی تبریک اور تہنیت پیش کرتی ہوں. پروردگار عالم ہم سب کو اپنے وقت کے امام امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے پدر بزرگوار اور ہمارے 11ویں امام 13ویں معصوم ہستی کی ولادت کو نہ صرف سمجھنے درک کرنے بلکہ ان کی سیرت کو جاننے کی بھی خدا ہمیں توفیق دے, کیونکہ ہم نے ان کی ذات کو سمجھنے میں بہت کوتاہی کی ہے. حق امام حسن عسکری ہماری گردن پر بہت بڑا ہے اور ہم نے ان ہستیوں سے کچھ آئمہ سے ہم اتنے غافل اور اتنے بے خبر اور اتنے کم علم ہیں کہ اللہ کو پتا ان کی اللہ کی رحمت سے ہی ہم سوال کر سکتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم روزے محشر کس طرح سے ان ہستیوں سے ملاقات کریں گے, در حالی کہ ہم نے ان کی نہ حق معرفت کو ادا کیا ہے اور نہ ہی ہمارے اندر وہ چیز اس طرح سے جتنی کوشش کی جانی چاہیے ویسے موجود ہے. خداوند کریم ہم سب کو توفیق دے کہ ہم امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کو سمجھیں درک کریں. اور آج بھی میں چاہوں گی بلکہ کوشش کروں گی کہ آج کے اس لیکچر میں امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ زیادہ کثرت کے ساتھ کیا جائے, تاکہ ہم لوگ اپنے جو دین کو سمجھنے کا یہ سفر ہے اس میں صرف باب عمل میں نہ رہیں بلکہ عقیدے کے معاملے میں بھی ہمارے اندر بالخصوص اہل البیت علیہ الصلوۃ والسلام کا جو فریضہ ہے اس کو ادا کر سکے. پروردگار عالم اپنی کتاب میں ارشاد فرماتا ہے لا اکراہ فی الدین, دین کے اندر کوئی جبر نہیں ہے, کوئی زور زبردستی نہیں ہے. اور اس کے بعد اسی آیت میں آگے کیا کہتا ہے قد تبین رشد, کہ ہم نے رشد یعنی پوری بات کو واضح کر کے اس کے سارے ڈائمینشنز کمپلیٹ کر کے پہنچا دی ہے, اتنی کلیئرٹی دے دی ہے, اتنی کلیئرٹی دے دی ہے اس کے بعد کچھ فورس کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی. لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی زور زبردستی نہیں. کیوں زور زبردستی نہیں؟ کیونکہ دین کی بات اتنی خوبصورت انداز میں پہنچا دی گئی ہے کہ اس کے بعد اس بات کو عمل کروانے کے لیے کسی انفورسمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. مثال کے طور پر کیا تتلی کو زبردستی یہ کہا جائے گا کہ پھول پر بیٹھو؟ نہیں, وہ پھول کو سمجھے گی, اس کی خوشبو کو دیکھے گی, اس کی خوبصورتی کو دیکھے گی تو خود بخود وہاں جائے گی, ہے نا؟ کیونکہ وہ اس کو پھول کی خوبصورتی اس کی خوشبو خود اٹریکٹ کرتی ہے, اس لیے وہ اس کی طرف جاتی ہے. اسی طرح اسلام کی جو خوبصورتی کو اللہ کے حکم کے جمال کو جو دیکھے گا وہ اسی قدر اس کی جانب جاتا ہے, وہ اتنا ہی اس کو عمل کرنا پسند کرتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پروردگار عالم نے ہمارے لیے حلال اور حرام کو رکھا ہے. دیکھیے جب ہم چاہتے ہیں نا کہ ہم لوگ تھوڑا سا اللہ کی بندگی کی جانب جائے تو ہمارے لیے دو ہی چیزیں, ایک حلال اور ایک حرام. حلال وہ جو ادا کرنا ہے, حرام وہ جو نہیں کرنا, درست؟ اور اس کو کرنے کے بعد ہمارے پاس ایک بات جو واضح ہے نا وہ یہ کہ چاہے حلال یعنی کرنا اور حرام یعنی رکنا ہے, ان دونوں کی بنیادی چیز کیا ہے, اساسی چیز کیا ہے؟ حلال کیوں کریں گے ہم اور حرام سے کیوں رکیں گے؟
खुदा का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह ने कहा है कि करो तो हम करेंगे, अल्लाह ने कहा है ना करो तो हम नहीं करेंगे। ये वो एक की है ना, जो अगर हम समझ जाएं कि क्यों हमें करना है और क्यों हमें नहीं करना, हाँ, तो हमें सारी बातें समझ में आ जाएंगी। नमाज़े फजर दो रकअत क्यों है, नमाज़े ज़ोहर और असर चार रकअत क्यों है, क्यों नमाज की कजा नहीं है एक खातून के लिए, रोजे की कजा है, क्यों मुसाफिर की नमाज कसर हो जाती है, क्यों अल्लाह ने खुम्स को रखा है, ज़कात को रखा है, क्यों म्यूजिक हराम है, क्यों हिजाब वाजिब है। इन सारे सवालात का एक ही जवाब है, और वो जवाब ये है कि हुक्म खुदा है। अब जो हलाल हम कर रहे हैं वो अल्लाह के हुक्म से कर रहे हैं, और जो हराम कर रहे हैं वो अल्लाह के हुक्म से मना हो रहे हैं। ये एक बुनियादी, एक आप कहें कि कुल्ली हमारे पास खुदा की जानिब से एक फॉर्मूला, एक टैग लाइन और एक वजाहत दे दी गई है कि इसके बाद और कोई चीज बाकी नहीं रहती। आई होप यहाँ तक बात क्लियर हो जाएगी कि हलाल क्यों करना है और हराम क्यों करना है, अल्लाह का हुक्म है। अब अल्लाह का जो हुक्म है तो वो उस हुक्म के लिए हम अपनी जात को किस हद तक पेश रखें। देखिए मेरे मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अत्तौहीद समनुल जन्ना, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह को मानना, उसको एक तसव्वुर करना जन्नत की कीमत है, जन्नत की कीमत है अल्लाह की वहदानियत को मानना। फरमाया अत्तौहीद हयातुन नफ्स, नफ्स यानी ज़िरूह, किसी भी एग्जिस्टेंस की जो लाइफ या जिंदगी है वो तौहीद है। अत्तौहीद उरवतुल वुस्का, तौहीद मजबूत रस्सी है। अत्तौहीद निस्फुद्दीन, आधा दीन तौहीद के अंदर है, अल्लाह की वहदानियत के अंदर है। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जाहिलों को मुखातिब किया था तो उनसे क्या कहा था, आपने फरमाया था कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू। रसूलुल्लाह ने खुद कहा कि कह दो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, फलाह पा जाओ, यही कामयाबी है। सुबहान अल्लाह, अल्लाह की जात, खुदा की वजूद के ऊपर ईमान रखना। फरमाया कि तौहीद अपनी जगह, और फिर उसके बाद हम कुरान में देखते हैं कि खुदा ने कुरान के अंदर किस हद तक अपनी वहदानियत का तस्करा किया। हम सब जानते हैं कि अल्लाह ने जो पूरे कलाम का, पूरी किताब का जो सैयद या सरदार बनाया है वो खुदाबंदे करीम ने चार आसमानी सहीफों में कुरान को बनाया। कुरान के अंदर परवरदिगार आलम ने जो सैयदुल सुअर, सारी सूरतों की सरदार जो सूरत है वो सूरह बकरा, फिर सूरह बकरा के अंदर जो सयादत सरदारी या जो उसका सबसे खूबसूरत हिस्सा करार दिया है वो आयतुल कुर्सी, और आयतुल कुर्सी की जो सरदार आयत है वो है अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहू, अल्लाह है कि जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, इल्लाहू सिवाय उसके। तो पूरे कुरान का जिस्ट, पूरे कुरान का रहनुमा क्या है, ला इलाहा इल्लाहू, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। और इसीलिए हम देखते हैं कि हमारे लिए जो हलाल और हराम का जब तस्करा आता है तो हम वहदानियत खुदा से, मुझे बताएं हम दुआ कुमैल में जब ये कहते हैं ला युमकिनुल फरार मिन हुकूमतिक, के परवरदिगार तेरी हुकूमत से फरार मुमकिन नहीं है, ये किस बात का इकरार है कि अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की तौहीद ऐसी है कि उसके सिवा और कोई जगह नहीं है। हुकूमत से मुराद तो ये जमीन और आसमान नहीं है ना, ये जन्नत और जहन्नम तो नहीं है ना, उसकी कुदरत है जो हर जगह है और उसके सिवा कहीं कुछ इंसान के तस्वुर से बालातर है। लिहाजा हम जब इस मकाम पर आते हैं कि तौहीद को समझना, फिर उसके बाद दूसरा मरहला है कि हम मैदान अमल में इस तौहीद को देखते हैं। देखिए हलाल और हराम की जो तमीज़ है ये अल्लाह की जानिब से हमारे लिए रहमत है, ये अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है। खुदा कुरान में कहता है कुल मन हर्रमा ज़ीनतल्लाहि अल्लती अखरजा लिइबादिही, ए रसूल कह दीजिए किसने तुम पर
اللہ کی نعمتوں کو جو زینت خوبصورتی ہیں ان کو حرام کیا ہے, جو حلال ہے اس سے لطف لو, اس کا پورا پلیجر لو, اس کا پورا فائدہ اٹھاؤ. وہ تمہارے لیے جائز جو چیز کر دی گئی ہے وہ پورے وجود کے ساتھ تمہاری ہے. اور پھر اس کے بعد خداوند کریم کیا کہتا ہے, المال والبنون زینت الحیات الدنیا, مال اور اولاد تمہاری دنیا کی زینت ہے. لہٰذا خدا نے مال اور اولاد کو زینت بنا کر ہمارے لیے رکھا ہے, جو جس کو ہم اپنی پوری توانائی پورے اس کے ساتھ اسے لطف اندوز ہو سکتے ہیں. پھر خداوند کریم کیا کہتا ہے, قرآن میں ہی کہتا ہے, الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, جو اللہ کی بندگی ہے یہ تمہیں ہر گناہ سے اور ہر آلودگی سے, فحشاء سے بچا دیتی ہے. حرام کیا کرتا ہے, حرام کیا کرتا ہے, فحشاء ہے, منکر ہے. اور حلال کیا کرتا ہے, فحشاء اور منکر سے بچاتا ہے. لہٰذا یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے, یہ اللہ کا سب سے بڑا لطف ہے, یہ اللہ کا سب سے بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں یہ راستہ دکھا دیا ہے کہ چاہو تو حلال کرو چاہو تو حرام کرو. اور اگر حلال کرو گے تو وہ حلال تمہیں برائی یعنی کمی پستی سے نکالے گا, اور حلال اور اس زینت کی جانب, اس خوبصورتی کی جانب لے کر آئے گا کہ جو اللہ نے تمہارے لیے زینت دنیا بنا کر رکھی ہے. اس کے بعد ہم کیا دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں نے حلال اور حرام کی تمیز نہیں کی, آپ جانتے ہیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے عاشورہ خطبے دیے, اور ان خطبوں کا عنوان کیا تھا, آپ کوئی بہت بڑی بات بتانا چاہتے تھے؟ نہیں, آپ صرف اتنا بتانا چاہتے تھے کہ تم کس کا خون کر رہے ہو, اپنا تعارف, اپنا تعارف. اور جب آپ نے اپنا تعارف بارہا دیا اور لوگوں کے اوپر اس کا اثر نہ ہوا تو آپ نے خود اس کی وجہ بتائی. آپ نے فرمایا کہ تمہارے کان حرام سے بھرے ہوئے ہیں, تمہارے شکم حرام سے بھرے ہوئے ہیں, اس لیے میری بات کا تم پر اثر نہیں ہو رہا, اس لیے تم میرے کلام کو اپنے اندر, میری بات کو ایبزارب نہیں کر پا رہے. جناب بہلول دانا, آپ نے ان کا نام سنا ہوگا, ان کو خدا نے ایسی ہستی بنا کر پیش کیا. دیکھیے کہ ہم اگر ان کو ظاہری طور پر دیکھیں تو سب کو معلوم ہے کہ وہ ایک مجنون کی صورت میں رہتے تھے نا, ہے نا. اور ان کے مد مقابل کون تھا, بادشاہ, جس کے پاس لشکر ہے, جس کے پاس طاقت ہے, جس کے پاس لاؤ لشکر ہے, جس کے پاس مال و دولت ہے, جس کے پاس اتھارٹی ہے, بڑی چیزیں تھیں اس کے پاس, اور دوسری جانب ایک نادان. ہم ہارون الرشید کو کنسیڈر کریں گے اس عنوان سے کہ جو حلال و حرام کا پابند نہیں تھا. اور جناب بہلول دانا کے پاس کیا تھا, کیا دولت تھی ان کے پاس, بندگی نا, اس کے سوا تو کچھ بھی نہیں تھی, ورنہ تو دنیا انہیں عاقل ہی نہیں سمجھتی تھی. بہلول دانا کے پاس ہارون الرشید آیا اور اس نے سوال کیا, کہا کہ اے بہلول مجھے بتاؤ جنت میں کون جائے گا. جناب بہلول دانا نے فرمایا, خداوند کریم فرماتا ہے ابرار, نیکوکار جنت میں جائیں گے. ان الابرار لفی نعیم, کہ جو نیکی کرنے والے ہیں وہ بہشت میں نعمتوں کے اندر ہوں گے. وان الفجار لفی جحیم, اور جو لوگ دوسروں پر جفا کرنے والے ہیں, جو لوگ اپنے اوپر جفا یعنی ستم کرنے والے ہیں, وہ جہنم میں ہوں گے. اب میں یہاں پہ تھوڑی دیر رک کر یہ بھی بتاتی چلوں کہ اب دوسروں پر جفا تو آپ جانتے ہیں, دوسروں پر ظلم کرنا کیا ہے, کسی کے ساتھ زیادتی کرنا, اپنے اوپر ظلم کرنا کیا ہے. امیر کائنات فرماتے ظلم تو نفسی و تجرا تو بجہلی, اے خدا میں نے گناہ کر کے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا اور اپنی جہالت کی وجہ سے خود پر جرأت کی, میں نے جسارت کی, کس وجہ سے, کیونکہ میں جاہل تھا. لہذا قرآن میں خدا کہتا ہے ان الفجار, جو لوگ اپنے اوپر اور دوسروں پر ستم کرتے ہیں وہ جہنم میں ہوں گے. جب یہ سنا اس نے ہارون الرشید نے, تو ہارون الرشید نے کہا کہ ابرار نیکوکار اگر جنت میں جاتے ہیں تو میں نے بہت ساری نیکیاں کی ہیں, میں نے نہریں کھدوائی ہیں, میں نے اپنے پاس لوگ جو آتے ہیں ان کی مدد کی ہے. تو جناب بہلول دانا نے کہا
کہ خداوند کریم قرآن میں کہتا ہے انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ خیر قبول نہیں کرتا، اللہ صاحبان تقوی نیک نیتوں کے خیر کو قبول کرتا ہے. عمل تو لوگوں نے بڑے کیے تھے، بڑے لوگ ایسے تھے کہ جنہوں نے اعمال انجام دیے. مثال کے طور پر آپ جانتے ہیں کہ فرعون، اس کو اللہ نے اتنی طاقت دے کر رکھی، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے سوال کیا، کہا پروردگار یہ فرعون جو خدائی کا دعویٰ کرتا رہا، تو نے اس کے اوپر خود ہی ستم کیوں نہ نازل کیا، اس کو اتنا موقع کیوں دیا؟ تو اللہ نے کیا جواب دیا اس کے اندر؟ جی ندا بعد میں کوئسچن آنسر کریں گے. اللہ نے جواب دیا کہ اے فرعون، اے موسیٰ، کیونکہ فرعون بہت ہمبل تھا اس لیے میں نے اس کو طولانی زندگی دی کہ جو اس کی نیکی ہے اس کی جزا اس کو یہیں پر مل جائے. لیکن اللہ نے قبول کی اس کی ہمبلنس کو اپنے پاس کہ وہ اس سے آخرت کما سکے. انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ قبول کرتا ہے صاحبان تقویٰ سے. جب اس نے یہ سنا تو اس نے کہا کہ ہاں میں متقی تو نہیں ہوں، لیکن میں اللہ کی رحمت میں شاید شامل ہو جاؤں. تو جناب بہلول دانا نے فرمایا خداوند کریم قرآن میں کہتا ہے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ کی جو رحمت ہے وہ احسان کرنے والوں کے قریب ہے. اس نے جب یہ سنا کہ احسان کرنے کی بات، تو کہنے لگا میں نے احسان تو نہیں کیا، لیکن میرے پاس نبی خدا کی نسبت حاصل ہے. آپ جانتے بنی عباس میں سے تھا نا، ابن عباس رسول خدا کے کزن تھے، رسول خدا کے ابن عم چچا زاد بھائی تھے. ابن عباس کی اولاد میں یہ سارے عباسی خلفاء آئے تھے اور یہ رسول اللہ سے قرابت رکھتے تھے کہ ہم رسول کے کزن کی اولاد ہیں. لہٰذا اس نسبت کو ہارون الرشید نے یاد کیا اور کہا کہ ہمارے پاس اور کچھ نہیں ہے، رسول اللہ کی نسبت ہے، ہم اللہ کی رحمت کے قریب ہونے کے لیے ہمارے پاس احسان نہیں ہے، ہم نبی کی ذات کے توسط سے قریب ہو جائیں گے. تو جناب بہلول دانا نے کہا فإذا نفخ فی الصور فلا انساب بینہم، جب سور پھونک دی جائے گی تو کوئی حسب نسب نہیں رہے گا، پھر کوئی باپ بیٹا یا کوئی رشتہ، کوئی تعلق باقی نہیں رہے گا. قرآن کیا کہتا ہے جب سور پھونک دی جائے گی؟ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنی، ہر رشتہ دوسرے رشتے سے فرار کر رہا ہوگا، باپ بیٹے سے دامن چھڑائے گا، بیٹا بھائی سے دامن چھڑائے گا، کوئی کسی رشتے کو نہیں پہچانے گا. فإذا نفخ فی الصور، جب سور پھونک دی جائے گی تو کوئی حسب نسب باقی نہ ہوگا. تو رسول کے خاندان سے ہے یا بنی امیہ سے ہے یا بنی عباس سے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لہٰذا اس نے کہا پھر میرے پاس شفاعت کا حق باقی رہ جاتا ہے. دیکھیے خدا کی بندگی جو نہ کرے وہ کہاں کہاں در پہ اپنے لیے تلاش کرتا ہے. جناب بہلول دانا نے فرمایا خدا قرآن میں کہتا ہے لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن، کہ اللہ کی شفاعت کسی کو فائدہ نہیں دیتی سوائے اس کے کہ اللہ اذن دے، اللہ اجازت دے. اللہ کا اذن کیا ہے؟ حب محمد و آل محمد، اجر رسالت، قل لا اسألکم اجران الا المودت فی القربا، وہ اجر رسالت ادا ہوگا تو پھر شفاعت تنفع، فائدہ دے گی. جب اس نے یہ کہا تو جناب بہلول کے جواب کو سن کر اس نے کہا کہ پھر میرے پاس کوئی راستہ باقی نہیں، اے بہلول دانا آپ میرے لیے سفارش کیجئے. جناب بہلول دانا نے جب یہ سنا تو آپ نے فرمایا کہ میں تمہاری سفارش کروں؟ تو اس نے کہا کہ میرے پاس اس کے سوا تو اور کوئی چارہ نہیں ہے. تو جناب بہلول دانا نے فرمایا کہ میں خود حقیر اور محتاج ہوں، میری سفارش تمہارے کام نہیں آئے گی. اس نے کہا پھر مجھے اجازت تو میں تمہاری مدد کر سکوں. ہارون الرشید نے جناب بہلول سے کہا مجھے اجازت تو میں تمہاری مدد کر سکوں، تو جناب بہلول نے کیا جواب دیا؟ اگر ہم یہ بات سمجھ جائیں، جناب بہلول نے کہا تم میری مدد کرو گے، تم میرے ساتھ نیکی کرو گے، کیسے ایک قرض دار جو خود مدیون ہے کسی کا، جس کے اوپر کسی اور کے احسان سے ہے، جس کا اپنا خود کچھ بھی نہیں ہے، وہ دوسرے قرض دار کی مدد کر سکتا ہے؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ جس کی جیب میں اپنا کچھ ہو وہ کسی کی جیب بھرے گا نا، جس کی جیب خود قرضے سے بھری ہوئی ہے، خدا کا قرض، وہ کیسے کسی کو دے سکتا ہے؟ جو مال تیرے پاس ہے تو خود اس کا مالک نہیں، تو اس کا مسئول ہے، یعنی جواب دہ ہے. لہذا کوئی بھی عمل میرا اور آپ کا،
कोई भी अमल, देखिए हम अगर अपने आप को सर से पांव तक देखें तो हम कैसे उस खुदा की नाफरमानी कर सकते हैं। किसी ने बड़ी अच्छी बात कही कि अगर हम लोग अपने जितने भी ऑर्गन्स हैं, जितने भी हमारी सेंसेस हैं, जितने भी हमारे अंदर मौजूद जो सिस्टम है, इन सब में से हर चीज को अगर एक एक रुपया भी चार्ज करें, आईलैशेस का एक रुपया, आईब्रोज का एक रुपया, आंखों से देखने का एक रुपया, सेंस ऑफ स्मेल का एक रुपया, सेंस ऑफ टेस्ट का एक रुपया, 32 दांत, कुछ के 28 दांत होते हैं, कुछ के 30 होते हैं, कुछ के तो उससे भी कम होते हैं, हर कोई अपने दांत का एक एक रुपया चार्ज करे, अपनी उंगलियां, नाखून, ये सारी चीजें, सेंस ऑफ टच, इन सारी चीजों का एक एक रुपया भी अगर हम लोग चार्ज करें तो क्या हम एक दिन का भी खुदा को पे कर सकते हैं? एक दिन का, एक रुपया भी अगर करें, एक दिन का भी अगर हम अदा करना चाहें, हम नहीं कर सकते, ये हमारे बस में नहीं है। हमारे पास सिवाय इसके कोई चारा नहीं रहता कि हम उसके सामने बंदगी को रखें, हम उसके कहे को मान लें और उसके मना किए हुए से अपने आप को रोक दें, उसके हलाल में दाखिल हो जाए और उसके हराम से खारिज हो जाए। और बिलखसूस मुंतजरीन इमाम जमाना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ, इमाम जमाना की जो इतनी बड़ी एक हुकूमत कायम होनी है, इतनी अजीम हुकूमत जो कायम होनी है, उसका मकसद क्या है? आप सारी बातें भूल जाएं अगर ये बात बतौर मुंतजिर इमाम जमाना समझ जाएं कि इमाम जमाना की जो इतनी बड़ी हुकूमत है, उसकी वजह, उसका मंशूर, उसका मैनिफेस्टो क्या है? हलाल मोहम्मद हलाल इला यौम अल कयामा, वो हराम मोहम्मद हराम इला यौम अल कयामा, कि जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाल करार दिया था वो कयामत तक हलाल, और जिसको आपने हराम करार दिया था वो कयामत तक हराम है। इसलिए इमाम जमाना 1400 साल से मुझे और आपको इंतजार में रखे हैं कि हमें ये समझ में आ जाए जो अल्लाह ने कहा वो करना, जिससे अल्लाह ने मना किया उससे बाज हो जाना। इमाम जमाना की अदालत, दूसरी बात, इमाम जमाना की हुकूमत की अदालत कैसे कायम होगी, कैसे कायम होगी? इमाम, ये मशहूर रिवायत आप सबने सुन रखी है ना कि इमाम जब इंशाल्लाह जहूर करेंगे तो जमीन को अदल इंसाफ से ऐसे भर देंगे जैसे वो जुल्म जोर से भरी हुई थी। हर तरफ जुल्म है, अभी भी है या नहीं? आप अगर पूरे इंसाफ के साथ बताएं, हर तरफ है, चाहे आप वेस्ट में रहें या आप हमारे पास आ जाए, हर जगह जिस इंसान की जितनी कैपेसिटी है, जितना वो कर सकता है, वो अपनी उसके अंदर जुल्म कर रहा है। अब इस जुल्म को इमाम कैसे खत्म करेंगे? हलाल और हराम का कॉन्सेप्ट देकर, तसव्वुर करें, यानी दूसरी तरफ से इसी बात को करें तो ये अनरेस्ट क्यों है? हलाल और हराम नहीं है, और हलाल और हराम खुदा की अदालत है कि जिस चीज को उसकी जगह पर, जब हमने चीजों को हिला दिया है तो ऑब्वियस सी बात है फिर हमें उसके नतीजे में कुछ नहीं मिलना। इमाम ज़माना अज़ल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का जो ज़हूर है, आपकी जो हुकूमत का हुस्न है, वो खुदावंदे करीम की अदालत को, अल्लाह के हलाल और हराम को राइज करना है। ये चीज जब इजरा हो जाएगी तो मेरी और आपकी जिंदगी में सुकून आ जाएगा। और सुकून किस लेवल का, किस उसका है, रिवायात में मौजूद है कि जब इंशाल्लाह इमाम जमाना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ जहूर फरमाएंगे तो उस वक्त एक खातून, एक औरत शाम से लेकर यमन तक, और एक रिवायत में है कि शाम से लेकर नजफ तक अकेले सफर करेगी, अकेले सफर करेगी, और वो सफर इतना पीसफुल होगा कि उसके सर पर बादल का साया और जमीन पर ग्रीन कार्पेट बिछा हुआ होगा, उसे किसी तरह की इनसिक्योरिटी नहीं होगी। ये कैसे होगा? हम सिर्फ इतनी सी बात को, हम सब खवातीन हैं, हम इतनी सी बात को ले लें कि क्यों आज हम लोग ममलिकत इस्लामी में हों या फिर किसी वेस्टर्न दुनिया में, कहीं और किसी मुल्क में रह रहे हों, एक खातून क्यों इनसिक्योर होती है और एक मर्द नहीं होता? वजह क्या है इसकी? एक ही वजह है ना कि जो आप तो अपने अमल के अंदर इंशाल्लाह के हिजाब में और एक शरी लिहाज का पाबंदी करके सोशली अपेयर हो रहे हैं, लेकिन फिर भी क्यों खातून होना क्यों एक इनसिक्योरिटी है? क्योंकि मद्दे मुकाबिल
वो हलाल और हराम का पाबंद नहीं है। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया था कि ए मुआविया, अगर तुम्हारी तरह हलाल और हराम को छोड़कर जंग करनी हो तो मैं कभी भी तुझे अपने ऊपर गालिब ना आने दूं, और जिस तरह तू हलाल और हराम से दूर होकर कर रहा है मैं इस तरह करूं तो अदालत ना हो। यानी सिर्फ पावर गेम तो नहीं है ना कि मैंने जीतना है या तुमने जीतना है। मकसद क्या था इमाम अली अलैहिस्सलाम की तीनों जंगों का? कि हलाल और हराम इजरा हो जाए। अगर इस चीज को इमाम अली निकाल देते तो इमाम माविया से जीते हुए थे, फिर तो कोई मसला नहीं है। अगर मकर और फरेब करना है दौलत से और साजिश से और झूठ से या फिर किसी और तरीके से अपनी पावर को इस्तेमाल करके जंग जीतनी थी तो इमाम ने फरमाया फिर तो कोई मसला, तेरी सियासत तो फिर मेरे सामने बहुत कमजोर है। लेकिन मकसद क्या है? हलाल और हराम का इजरा होना, उसका जारी हो जाना। लिहाजा हमारे आइम्मा की माजी में देखें या बिलखसूस मेरे और आपके लिए जो इस वक्त सबसे ज्यादा अहम है जो बात, वो इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की के लश्कर में और आपकी हुकूमत में दुखूल के लिए, उसमें शामिल होने के लिए, उसके उसका हिस्सा बनने के लिए ये बात इंतहाई इम्पोर्टेंट, इंतहाई ज़रूरी है कि हम अपने आप को हलाल इलाही का पाबंद रखें और हराम इलाही से दूर रखें। फिर वो अदालत जो खुदा की तरफ से है वो हमारे लिए नेमत होगी, वो हमारे लिए रहमत होगी, वो फिर हमें जन्नत की जो कीमत है उससे हम अदा कर सकेंगे, फिर उससे हम अपने लिए और अपने खुदा के दरमियान एक मजबूत रस्सी को थाम सकेंगे, फिर उसके तुफैल हम अपने आधे दीन को बचा सकेंगे, फिर उसके साथ ही हमारे लिए फलाह, कामयाबी, कामरानी और सक्सेस हतमी हो सकेगी। खुदावंद करीम हमारे अंदर, मुझ समेत सबके अंदर ये हिस डाले कि हम हलाल के पाबंद हों और हराम से अपने दामन को बचाने वाले हों, और अपने अमाल से जो मुख्तसर से हैं, थोड़े से हैं, हकीर से हैं, इनको दिखाकर हर हफ्ते अपने वक्त के इमाम इमाम ज़माना अज़लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के दिल को मसरूर और खुश करने वालों में से हों, और इंशाअल्लाह हमारा हर अमल इमाम ज़माना अज़लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के ज़हूर का ज़मीमा बने, और जब मेरे मौला ज़हूर फरमाएं तो हमें हमारे बुजुर्गों और बच्चों समेत उनके असहाब और आवान में जगह इनायत हो। परवरदिगार आलम हम सब की इस काविश को जो जो मोमिनात यहाँ शामिल है उसे कबूल और मंजूर करे, और इसका असर हमारे अंदर, हमारे खानदान के अंदर, हमारी बच्चों और नस्लों के अंदर फरावानी के साथ हो। आमीन या रब्बल आलमीन। इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। बर मुहम्मद व आले मुहम्मद सलावात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम शरीफ़। थैंक यू सो मच। माशाल्लाह से हमेशा की तरह बहुत ही बेहतरीन लेक्चर आपका रहा। अब हम जो है वो क्वेश्चन आंसर का सेशन स्टार्ट करते हैं। आप अपना हैंड रेस करने वाला ऑप्शन लेकर वन बाय वन आप लोग जो है वो अपने सवाल पूछ सकते हैं। जी मरियम फातिमा आप। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम मरियम जी, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। मुझे पूछना था आपसे, क्योंकि आज हलाल और हराम टॉपिक है, तो क्योंकि हम हिंदुस्तान में रहते हैं तो अगर हमें कोई सामान कोई लाके देता है कुछ समथिंग खाने की चीज, तो हेलो जी जी आपकी आवाज आ रही है जी सॉरी, तो जैसे कोई कन्फेक्शनरी है, मिठाई है, कुछ खाने का है, तो अगर हमें मालूम नहीं है कि ये कहाँ से आया है और किसी हमको मुस्लिम नहीं दिया है, तो क्या हम उसको खा सकते हैं? कि उसकी तश्वीश करना हमारे लिए जरूरी है कि ये कौन लाया है, कहाँ से आया है, किसी नॉन मुस्लिम के हाथ का है, क्या है? अच्छा, अगर आप मुस्लिम मार्केट में है ना, जहाँ पर मुस्लिम प्रोडक्ट्स बिकती हैं, खरीदी बेची जाती हैं, जहाँ के बारे में सबको पता है, जिसे उर्फ आम कहते हैं, सबको पता है कि यहाँ से हलाल चीजें मिलती हैं, तो वहां तो आपको बहुत ज्यादा पूछने की जरूरत नहीं है। ठीक है जी। जो जगह जहां पर आप डाउटेड हैं कि पता नहीं ये केयर करते हैं हलाल हराम की, सही है या नहीं, अब ये आपने जज करना है ना, जिस हाथ से आ रहा है कि ये लोग शायद इतने केयरफुल नहीं है इन चीजों को लेकर,
तो वहां फिर आप लोग एहतियात करें या फिर उसके लिए रिसर्च कर लें, थोड़ा आगे पीछे पता कर लें कि आया ये खाया जा सकता है या नहीं, ठीक है? जी, मेरा कहने का मतलब है कि किसी अगर हम किसी नॉन मुस्लिम के से ले रहे हैं तो क्या हम उसको खा सकते हैं? अहले किताब का तो खा सकते हैं, लेकिन अगर अहले किताब के अलावा हैं, जैसे इंडिया में तो हिंदू भी होंगे ना? जी हाँ जी, मेरा वही कहने का मतलब जी। तो फिर जाहिर सी बात है, फिर वहां तो आपको नहीं, अगर यकीन है कि इनके पास से है और इसमें हलाल हराम की तमीज नहीं, फिर तो बिल्कुल नहीं ना, एहतियात करें जी। और अगर किसी ने ऐसे इंसान ने लाके दिया है जो खुद मुसलमान है और हमें ये नहीं पता है कि वो कहाँ से लाए हैं, या वो जो शॉप जिस शॉप से लाए हैं दैट शॉप बिलोंग्स टू विच पर्सन, वेदर मुस्लिम और नॉन मुस्लिम, दैट वी डोंट नो। तो उस सेंस में मेरा पूछने का मतलब है जी, वही वाली बात ना कि अगर तो वो मुस्लिम बाजार का है ना, ठीक है, अगर तो आप उसको वो जब बताना, अगर वो मुस्लिम बाजार का है तो फिर आप उसको आप जानते हैं कि हलाल है। अगर लाने वाला हलाल और हराम का पाबंद है और आपको पता है कि ये कभी भी हराम चीज मुझे नहीं देंगे, ने पता है मैं मुसलमान हूं, है ना, मैं आपको कभी भी हराम चीज नहीं दूंगी, दूंगी नहीं, ऑब्वियस है ना, मैं खुद पाबंद हूं, जाहिर सी बात है आपके पेरेंट्स आपको नहीं देंगे, नहीं देंगे ना, ऑब्वियस है ना, ठीक है। लेकिन एक तो वहां तो आप बेफिक्र हो जाए, जहां आपको है कि कुछ लोग खुद इतने प्रैक्टिसिंग नहीं होते, वो सब कुछ चलता है उनका, तो फिर वहां एहतियात करें, ठीक है, चाहे वो मार्केट है, चाहे वो कोई फैमिली है, चाहे कोई वो इंडिविजुअल है, फिर वहां आपको केयरफुल हो जाना है, ठीक है जी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, जी। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम मैम, आई एम अ बिग फैन ऑफ यू, आई एम फ्रॉम इंडिया, वी आर मैम मेरे इंडिया बुलाना हो तो कैसे बुलाएं? अगर आपको इंडिया बुलाना हो, इनवाइट करना हो तो कैसे करेंगे? ज़ूम पे? नहीं मतलब कोविड के बाद नहीं जा सकती, इतना कोविड-19 फैला हुआ है। नहीं मैम, कोविड के बाद हमें अगर मुहर्रम में इनवाइट करना हो तो हम कैसे करेंगे? ये आपका क्वेश्चन है? नहीं मैम, ये क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन इसके बाद है। अच्छा, हम आराम से बात कर लेंगे इसके बारे में, अदरवाइज इंडिया आना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल है, आपको पता है पाकिस्तानी पासपोर्ट है मेरा। एक जमाने मैंने कुछ 3-4 साल पहले हैदराबाद के लिए हमने ट्राई किया था, लेकिन वो वर्कआउट नहीं हुआ उसका कुछ अच्छा, तो फिर उसके बाद से मैंने ड्रॉप कर दिया। मैं अगर एक दफा इंडिया आ गई तो पाकिस्तान में मेरे ऊपर बड़ी शदीद नजरें रखी जाएंगी, तो हम लोग बेहतर, आपको पता है जो हमारा एक सिलसिला है सिफारती लेवल का ना, अदरवाइज हमारे दिल हुब्बे मोहम्मद व आले मोहम्मद की वजह से एक है। खुदावंद करीम इस रिश्ते को, इस नाते को कायम दायम रखे, और जहां जहां पर भी है, जहां जहां पर भी, वहां पर हमारा ये सिलसिला इस प्लेटफॉर्म से जारी सारी रहे। जी जी मैम, मेरा क्वेश्चन है कि कम से कम हिजाब कितना है, एंड दूसरा है आपकी एज क्या है? दूसरे सवाल का जवाब तो मैं नहीं दे सकती। क्यों मैम? I don't mind. अच्छा, कम से कम या ज्यादा से ज्यादा हिजाब का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं, ठीक है मैम, क्योंकि वी बिलोंग टू हिंदू कंट्री, तो मतलब कुछ ऐसे फंक्शन में जाना होता है जहाँ हम लोग अबा कबा नहीं पहन सकते, तो कुछ मतलब ऐसा कुछ है कि मतलब एक लिमिट है कि इससे कम नहीं होने चाहिए हिजाब? अच्छा, देखिए बुनियादी तौर पर यह है कि आप की सित्र हो, सित्र से मुराद ये है कि कवर्ड हो आप, सही है? अब जैसे ईरान में जिस तरह कवर करते हैं वैसे इराक में नहीं करते, ईरानी गोल चादर पहनते, इराकी वो बाजू वाली अबाया पहनते हैं ना जी। पाकिस्तान जी, के अंदर, इंडिया के अंदर कमीज सलवार और दुपट्टे का रिवाज है जी जी, है ना। तो आप अपने अपने एरिया के हिसाब से जो आपके यहाँ एक मॉडेस्ट नाइसली कवर्ड
लिबास है उसके अंदर अपना हिजाब मेंटेन रखें, जिसमें आपकी फिजीक प्रोमिनेंट ना हो या आपकी स्किन जो है वो विजिबल ना हो. बाकी जो शरी हिजाब है उसको रखें, यानी स्लीव्स जो है वो पूरी कवर हो, फेस जो है वो आपका जितना जायज है उतना ही एक्सपोज हो. ठीक है. और आपका दूसरा सवाल, मैं 3 मार्च 1981 को पैदा हुई थी. ओके मैम, ओके, थैंक यू. अभी बहुत टाइम बाकी है कि मैं 40 की हूँ. अच्छा. हाँ, मैं उन लोगों में से नहीं जो एज छुपाएं. क्या अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी लाइफ है और अच्छी जिंदगी गुजार ली है. जी जी, बेशक बेशक. थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच. अस्सलाम वालेकुम जी, मैं बेंगलुरु से बात कर रही हूँ. मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ. आपने मेरी एक मजलिस पढ़ रही थी जिसका हदिया मैंने आपको पहुँचाया नहीं है, क्योंकि आपने मेरे को कभी अकाउंट नंबर ही नहीं दिया. तो इसलिए मेरे दिमाग में जो है एक गिल्ट है कि मैं आपको कैसे पहुँचाऊँ वो हदिया. मैं आपके इस बात के आगे फिर लाजवाब वो जो है मैं बहुत गिल्ट है. मेरा नाम अख्तर फातिमा है, जो मैं बैंगलोर से आप एक मेरी मलिस परे थी. बस मैं नंबर है यहाँ, क्यों ऐसी बातें करी. जी, तो आपको मैं कैसे पहुँचाऊँ आप उसका कुछ मेरे को कुछ थोड़ा डिटेल दे दीजिए ताकि मैं आपको हदिया पहुँचा दूँ. मेरी मदद करें प्लीज. अख्तर आप बहुत प्यारी हैं, आप बहुत अच्छी हैं और मुझे आप पे इस वक्त वाकई बड़ा प्यारा है. मेरे पास आपका नंबर है, मैं आपसे इस सेशन के बाद आपसे बात करती हूँ. ठीक है जी. जी मैं ही हूँ अख्तर जी. आपने में ही पढ़ी थी, मैंने वीडियो ऑन नहीं किया था ताकि आप. हाँ, आप इसके लिए परेशान हो. देखिये, हमारा जो मकसद है वो तबलीग है, सही है, और खुदावंद करीम हमें इसके अंदर नेक नियति दे. आप लोग इज्जत देते हैं, आप लोग अहलुल बैत की वजह से हमसे मोहब्बत करते हैं, जो जिक्र है उसकी वजह से हमारी रिस्पेक्ट करते हैं, और जो शैतान है फिर वो आस्तीने चढ़ाकर हमारे पीछे पड़ जाता है, बहुत सारी चीजें दिमाग में डालता है. बस आप दुआ करें कि हम जिस मकसद को लेकर मजालिस पढ़ना, तबलीग करना, बीबी की खिदमत शुरू किया था, वो मकसद और वो नियत, वो इरादा उतना ही प्योर और अच्छा रहे. बस बुनियादी तौर पर ये बात मेरे दिमाग में इसलिए ये बात आई कि अगर मैं फिर आपको आइंदा बुलाऊंगी तो मेरे दिमाग में ये गिल्ट आपको अभी तक नहीं दी तो मैं दूसरी मलिस को कैसे बुलाऊं आपको, ये था मेरे दिमाग में गिल्ट बहुत. अच्छा, तो मैं आपको बहुत कोशिश भी की थी मैं आपको कांटेक्ट करने की, मगर पता नहीं आप इतने बिजी थे कि आपसे बात करने का मौका नहीं. सफर में मैं सबसे रास्ते में थी, उसके बाद आपको पता है ना मैं कौसर कॉलेज में होती हूँ तो वहाँ पे बहुत सारी मसरूफियत, फिर पे अच्छा अच्छा ये सारे कामों में लगी हुई थी तो इसलिए. वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. मेरा एक क्वेश्चन ये था, मेरे से ना थोड़ा सा लेक्चर मिस हो गया था इसलिए मुझे पता नहीं है कि आपने लेक्चर में मेंशन किया है या नहीं, पर मुझे ये जानना था कि अगर कोई इंसान हराम माल खा रहा है जानते बूझते, अपनी औलाद को भी खिला रहा है, तो उसका उसके ऊपर या उसके बच्चों के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है, सोच पे, फिजिकली, मेंटली, रूहानी तौर पे, ये प्लीज बता दें. अच्छा, जो बच्चा है ना, जो छोटे बच्चे, वो तो इस बात के जवाबदेह नहीं है कि वो जब तक वो किसी की कफालत में है, किसी की सुपरविजन में है और कोई उनके ब्रेड एंड बटर को फैसिलिटेट करने वाला जब तक है ना, तब तक तो उनके ऊपर ये चीज नहीं है कि वो इस बात को वो करें, हतमी करें कि हलाल आ रहा है या हराम. वो इंडिपेंडेंट, वो डिपेंडेंट है, वो अर्न करने की ताकत नहीं रखते. ठीक है. हाँ, जब उनके पास ये एक आप कहें कि सलाहियत हो या वो इस पोजीशन में हो जहां पर वो खुद अर्न कर रहे हैं, फिर वो हलाल और हराम के पाबंद रहे हैं. ठीक है.
अलबत्ता उसका असर जो है वो उसके ऊपर नहीं है, क्योंकि वो खुद उसको अपने इरादे से, उसको तो नहीं पता ना, माँ बाप से तो कोई भी ये नहीं कह सकता ना कि आप हराम कमा रहे हैं। हाँ अगर पता है, अगर पता हो जा चल जाता है, जैसे कासिम इब्ने हारून जो हारून और रशीद के बेटे थे, हारून और रशीद जो अब्बासी खलीफा है उनके बेटे, जब कासिम इब्ने हारून को पता चला कि उसके बाप की जो कमाई है वो जायज नहीं है, और वो इतने स्टेबल थे, स्टेबल से मेरी मुराद रशीद थे, कि उन्होंने हारून और रशीद के सल्तनत को छोड़ा और मजदूर की तरह खुद कमा के खुद खाते थे। हारून और रशीद ने तलाश किया जनाब कासिम को और उन्हें खत लिखा और कहा कि तुम, वो इजिप्ट चले गए थे, मिस्र चले गए थे, कहा कि इजिप्ट में ही रहो, मिस्र में ही रहो, लेकिन मजदूर की तरह ना रहो, मैं तुम्हें वहां का गवर्नर बना देता हूँ। तो कासिम इब्ने हारून ने इसके जवाब में कहा कि जिस हुकूमत पर या सल्तनत पर हक़ ज़हरा जनाबे फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अभी बाकी है, उसमें से मुझे राई बराबर रिस्क नहीं चाहिए। तो मैं, मुझे उसमें से गवर्नेंस छोड़े, राई बराबर मुझे उसमें से खाने को कुछ नहीं चाहिए, मैं मजदूर। अच्छा ठीक है, तो एक स्टेज आती है जहां बंदा इंडिपेंडेंट होता है और वो वहां पे सही और गलत फैसले कर सकता है। एक 10 11 12 15 साल के बच्चा तो डिपेंडेंट होता है, तो वो, और उसके ऊपर वो कफालत भी नहीं अपनी कर सकता, वो अपने आप को पाल पोस नहीं सकता, तो वहां पर उसके लिए नहीं है कि वो जो है इसका असर ले या फिर इससे अपने आप को समझे कि वो विक्टिम है, यू नो। ठीक है, लेकिन आपा जैसे कोई ग्रोन भी है या कोई, जैसे अब एक सही बंदा है वो अपने हराम कमा रहा है खुद भी, तो उसके लिए क्या हुक्म है? अल्लाह पूछेगा, उसके सोल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा या उसके दिमाग पे? नहीं नहीं, यजीद पे क्या फर्क पड़ा था? हाँ देखिए, एक बात याद रखें, जनाब ज़ैनब कुबरा जब दरबार यजीद में गई थी तो उन्होंने कुरान की कौन सी आयत पढ़ी थी कि इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादु इस्मा, तुम्हें इसलिए ढील दी गई है ताकि तुम्हारा गुनाह ज्यादा हो जाए। सही, तो तुम इस बात पे खुश ना हो कि तुम्हारे पास अभी इख्तियार है, ताकत है, बहुत ज्यादा वो है, तो ये चलता रहेगा और इसका कोई नुकसान नहीं होगा। करो रच के अपनी जहन्नम को गहरा बनाओ जितना गहरा बनाया जाता है। आजादी जो है इंसान के पास गुनाह या नेकी करने की, उसका तो सारा फायदा ही है ना, जो नेकी करता है वो फायदा देखेगा और जो बुरा करता है वो भी देखेगा। इस दुनिया में ना किसी ने जज होना है और ना ही किसी को उसकी जजा मिलनी है। ठीक है, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। वालेकुम सलाम। मुझे थोड़ा सा और एक्सप्लेनेशन चाहिए इस बात पे कि अगर एक शख्स जो है वो पूरे हलाल तरीके से कमा रहा है, तो आपने जैसे कहा कि अगर हलाल है तो जो अल्लाह की जो जीनतें उसने दी हैं हम उससे कुल्ली फायदा उठा सकते हैं, तो क्या वो महंगे से महंगे कपड़े, अच्छे से अच्छे खाने और अच्छी से अच्छी गाड़ी रख सकता है? क्योंकि फिर हम पूरा पूरा जो अल्लाह ने हलाल जरिए से हमें दिया है हम उससे फायदा उठा रहे हैं, तो हम रख सकता है। तो फिर मेरा सवाल ये कि मौलाए कायनात ने तो ऐसा नहीं किया, उन्होंने तो इस हालांकि वो तो मजबूर किसी भी सूरत नहीं थे, लेकिन उनके पास तो दोनों जहां की नेमतें थी, सब इख्तियारात थे, लेकिन उन्होंने तो अपने लिबास की जो जीनत जिसे कहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा करें, उन्होंने तो नहीं की। देखिए, जो अमीर कायनात अलैहि सलातु वस्सलाम का फक्र है ना, वो इख्तियारी है। जी हाँ, बिल्कुल ठीक है। ऐसा नहीं था कि उनकी अर्निंग कम थी। जनाब फातिमा तो ज़हरा, आपकी अर्निंग जनाब खदीजा से ज्यादा थी। रसूल खुदा के पास 3 बाग थे, उनमें से सबसे बड़ा जो बाग था वो फदक का था, जो आपने जनाब फातिमा तो ज़हरा को दिया, और बाकी जो 2 बाग थे उससे भी आपकी अर्निंग आती थी। और सब जानते हैं कि नबी खुदा का लाइफ स्टाइल कैसा था, इंतहाई सादा, इंतहाई सादा। ठीक है,
तो आप लोगों ने इस चीज को अपने लिए मुंतखब किया था, मुंतखब किया था, ऐसा नहीं था कि उन्होंने इस चीज को, यानी आप कहें कि दुनिया की आसानी को डिस्करेज किया, उन्होंने अपनी सादा जीस्ती का इंतखाब फरमाया था। और जो आपका फरमान है, आपने फरमाया जनाब उम्मे कुलसूम से 9-19 रमजान जब आप अपना आखिरी सहर आपने तनावुल फरमाया था, तो आपने फरमाया था कि दो खानों में से एक खाना ले जाओ ए मेरी बेटी। आपने कब देखा कि आपके बाबा ने एक वक्त में दो खाने खाए हैं, जबकि एक नमक और दूसरा दूध था। सोचे हम लोग तो नमक तो हमारे लिए डिश ही नहीं है ना, हम तो पता नहीं किस दुनिया में हम लोग क्या मुंह दिखाएंगे, खुदा को पता। हमारी दुनिया बहुत बदल चुकी है, इसमें कोई शक नहीं। और फिर उसके बाद आपका एक जुमला था जिसमें आपके इख्तियार, आपने जो सादा जिस्ती इख्तियार की थी उसकी आपने वजह बताई। आपने फरमाया इस दुनिया के हलाल के अंदर हिसाब और हराम के अंदर अजाब है। सुभानअल्लाह। हाँ, मतलब क्या है कि आप, एक सेकंड में ये कंप्लीट कर लूं, मतलब ये अलैकुम सलाम, मतलब क्या है आपका कि मैं रोजे हशर तूलानी हिसाब नहीं देना चाहता। अजाब का तो सवाल नहीं है ना, तूलानी हिसाब नहीं देना चाहता, लेकिन आपने कभी भी जो लोग अपने हलाल और हराम के अंदर रहकर अपनी दुनिया को गुजार रहे थे उन्हें डिस्करेज नहीं किया। हाँ, हिर्स, तमा, लालच, हवस, इसको जरूर किया है, ज्यादा कोई दुनिया की हवस चाहे उसको ज्यादा जरूर किया है। अब ये मेरे और आपके ऊपर है कि हम जो इमाम अली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जनाबे फातिमा तुज़ारा सलामुल्लाह अलैहा का जो सादा जीस्ती है, अगर इसको मैं अपनाना चाहूँ, आप अपनाना चाहें, हमारे पास वो बहुत कुछ, लेकिन हम अगर इसको अपनाना चाहें तो ये हमारे पास एक ऑप्शन है। लेकिन अगर हम चाहें कि हमारे पास है बहुत कुछ और हम इसको अवेल करना चाहते हैं, हम इससे अपनी जिंदगी को आसान या फिर आप कहें कि कुछ लग्जरीज भी रखना चाहते, तो हराम नहीं है। ठीक है जी, बिल्कुल। ऐसा नहीं है कि जो कर रहा है वो गलत कर रहा है, सही, जो हलाल नेमतों से लुत्फ ले रहा है वो, अगर लुत्फ ले रहा है तो वो गलत कर रहा है, वो गलत नहीं कर रहा है, उसके पास ये चॉइस है। और जो सादा जिंदगी जी रहा है वो भी ऐसा नहीं है कि वो अल्लाह की नेमतों को नजरअंदाज कर रहा है, वो भी उसकी एक चॉइस है, वो उससे भी लुत्फ ले रहा है। हाँ, तो फिर उसमें ऐसा होता है ना, अव्वल तो हम जब हम मौला को मानते हैं तो हमें मौला की भी माननी चाहिए, और उनकी जैसे कुरान में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहा कि उनका उस्वा हमारे लिए बेहतरीन उस्वा है, और वही हमारे इमामों का भी है, तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि उनके उस्वे पे चलें। और फिर ये कहते हैं कि हुब्बे दुनिया जो है और अल्लाह की मोहब्बत दो अलग अलग सिरे हैं, आप जितना हुब्बे दुनिया की तरफ जाएंगे उतना ही अल्लाह से दूर होते जाएंगे। तो अगर हम ये जो अगर हम दुनिया के अगर हमें अल्लाह ने दी है इस्तेदाद, तो हम अगर वो उसे हुब्बे दुनिया में खर्च कर देंगे तो हम अपनी आखिरत जो आखिरत से दूर होते जा रहे हैं। जैसे कि मौला के पास कोई बंदा आया था, उसने कहा कि आपके घर में कुछ भी नहीं है, तो मौला ने कहा मैंने अपना सब कुछ आखिरत के लिए भेज दिया। तो हम क्यों, हमें क्यों चाहिए कि हम जो हैं, जो अगर हमें अल्लाह ने इस्तेदाद दी है तो वो हम हुब्बे दुनिया की तरफ खर्च करें बनिस्बत के हम आखिरत की तरफ भेजें उसे। मैं आपका नाम जान सकती हूँ जी? इस्मत। इस्मत, इस्मत, हुब्बे दुनिया अलग बात है, ठीक है, थोड़ा सा इसको मैं आपको, आपका टाइम लेकर आपको समझाऊंगी। नहीं नहीं, मेरा टाइम आप जितना मर्जी लें, आपका टाइम है ज्यादा अहमियत रखता है, बिल्कुल। आपने इज्जत बख्शी। देखिए, हुब्बे दुनिया से मुराद है दुनिया की मोहब्बत। दुनिया की मोहब्बत में अगर आखिरत नजरअंदाज हो जाए ना, तो हुब्बे दुनिया की मजम्मत है, ठीक है, फिर आप हुब्बे दुनिया को बुरा कहेंगे। लेकिन अगर दुनिया के अंदर रहते हुए आखिरत कमाई जाए तो दुनिया की मुजम्मत नहीं, मैं हुब्बे दुनिया की मुजम्मत नहीं है नहीं कहूंगी, क्योंकि दुनिया से दुनिया मोहब्बत के लायक ही नहीं है, है ना। दुनिया तो जितना इससे पेट भरना चाहे भरता ही नहीं है, ये दो चीजों से कभी, दो चीजों का पेट कभी नहीं भरता, ये हदीस कुदसी है, अल्लाह ने कहा दो चीजें अल्लाह ने ऐसी बनाई है जिनका पेट भरता ही नहीं, एक दुनिया और दूसरी जहन्नम। जहन्नम में जितने जहन्नमी जाएंगे, जहन्नम कहेगी और डालो,
इतनी गहरी है जहन्नम, और दुनियादार जितना कमा लेता है, जितना कर लेता है, उसका जी नहीं भरता, उसे और चाहिए और चाहिए। ये इतने सारे गुनाह क्यों हो रहे हैं, इतने सारी पावर के पीछे दुनिया क्यों पागल हो रही है, कुछ भी हो जाए उसे और की तलब होती है। तो हम हुब्बे दुनिया को तो इनकरेज नहीं करते, ये तो एक वाजह सी बात है। लेकिन जो लोग आप कहें कि एक लग्जोरियस जिंदगी जी रहे हैं, अल्लाह ने उन्हें इतना दिया, हलाल रिस्क इतना दिया है, अगर वो हलाल रिस्क ऐसा है कि जिसके अंदर दीन को नहीं छोड़ा जा रहा, हलाल और हराम को नहीं तर्क किया जा रहा, तो उसकी मुजम्मत नहीं है। अगर आप इमाम हसन अलैहिस्सलाम के घर का अहाता देखें, हाँ, तो वो छोटा नहीं था। इमाम हसन अलैहिस्सलाम का घर इतना बड़ा था। कूफे में अमीर अल मोमिनीन का घर जो अभी भी दिखाया जाता है, वो भी बहुत बड़ा था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब खदीजा से एक दफा भी नहीं कहा कि अपने इस घर को गिरा दो, सादा हो जाओ, है ना, उसकी भी डिस्करेज नहीं किया। क्या किया है, जो अल्लाह की बड़ी नेमत है, इसको दीन के लिए, उसकी मोहब्बत में मुबतला नहीं हुए, उसको इस्तेमाल हलाल तरीके से किया है, सही है। तो इसको हम हुब्बे दुनिया के जुमरे में नहीं लेकर आएंगे। हुब्बे दुनिया कब है, जब दीन दुनिया के लिए फिदा होना शुरू हो जाए, जब दीन पर कॉम्प्रोमाइज होना शुरू हो जाए, जब दीन को नजरअंदाज करना शुरू कर दे, फिर उस वक्त हम कह सकते हैं कि ये हुब्बे दुनिया के जुमरे में आता है, सही है जी। बिल्कुल, तो मैं भी माजत खाऊं कि मैं आपका टाइम लूंगी, लेकिन थोड़ा सा और बोलूंगी इसके ऊपर कि फर्ज करें कि लिबास किस लिए है, तन ढांकना है। मैंने, मुझे $5 का मिल सकता है, लेकिन वो मुझे पसंद नहीं है, वो इतना खूबसूरत नहीं है जितना मैं चाहती हूँ, मेरे लेवल पे जो आएगा वो $15 का है। तो अब जो $5 का डिफरेंस है, वो मैंने अपनी अपने नफ्स की ख्वाहिश है वो मेरी। और अल्लाह ताला ने भी और मौला ने भी नहजुल बलागा में हर जगह ख्वाहिशात नफ्स को जो है वो कंडेम किया है। और जी, वो भी है कि जन्नत कितनी दूर है, किसी ने कहा, उन्होंने कहा पहला कदम अपने नफ्स पे रख दो, दूसरा जन्नत में होगा। तो हमें हमें ये क्या जो $5 का डिफरेंस है वो हुब्बे दुनिया नहीं है, और वो $5 में किसी शख्स को दे के उसका तन ढांप सकती हूँ, जो शख्स गर्मी और सर्दी की शिद्दत से लिबास ना होने की वजह से मर जाए, तो क्या मुझे उसके बारे में सोचना चाहिए, या ये सोचना चाहिए कि ज्यादा खर्च करना जो है वो बुरा नहीं है, इस्लाम ने उसे मना नहीं किया। तो फिर अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है ना कि अक्ल दे के और खैर व शर तुम्हारे सामने रख दिया, जो भी तुम उसको पसंद करो। तो और अल्लाह ने जगह जगह ये भी कहा है कि ज़कात से ज्यादा दफा कहा है कि फुकरा की गरीबों की, मसाकीन की, मुसाफिरों की मदद करो। तो हमें इस बात पे क्यों ज्यादा किया जाता है कि अगर हम कर लें अपनी इस्तेदाद के मुताबिक खर्च कर, जरूरत नहीं, इस्तेदाद के मुताबिक खर्च कर लें तो उसमें कोई बुराई नहीं है। हमें क्यों नहीं मौला के उसवे की तरफ लाया जाता है कि नहीं, हम अपने जरूरियात को जरूरियात तक ही रखें, जो कि $5 का कपड़े से तन ढांकना है, और उस जो एक्स्ट्रा है उसको आप उसको हुब्बे दुनिया ना कहें, लेकिन आई थिंक आई एम सॉरी कि मैं कॉन्ट्राडिक्ट करूँ आपसे, लेकिन वही तो हुब्बे दुनिया है कि आपने अपने नफ्स की ख्वाहिश पूरी कर दी, एक जरूरतमंद की जरूरत नहीं देखी। अब मेरी बारी है? बिल्कुल आपकी बारी है। अच्छा, देखें, अगर आप फिकह के अंदर भी देखें ना, कफन जो मैयत के लिए है, कफन में भी है कि इंसान की जो शान है उसके मुताबिक उसको कफन दिया जाए। यानी अगर एक इंसान अपनी जिंदगी में अच्छा लिबास पहनने वाला था तो उसको अच्छा कफन दिया जाए। अल्लाह ने इस चीज की इज्जत तौकीर मोमिन के लिए रखी है, इंसान के लिए रखी है, ठीक है। ये पहली बात। दूसरी बात ये कि अगर कोई ज्यादा स्पेंड कर रहा है, मेरा कहने का मतलब ये है कि वो हराम नहीं कर रहा। दो चॉइसेस है ना हमारे पास, एक सादा जीस्ती है, दूसरा हलाल के अंदर रहना है। हराम तो हमारी चॉइस ही नहीं है ना। बिल्कुल ठीक है। तो सादा जीस्ती
اہل البیت نے کی ہے نا, رسول اللہ نے کی ہے, امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے, امام امیر امام جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے کی ہے. ان تینوں ہستیوں کی زیادہ سادہ زیستی کے سامنے کوئی دوسرا اہل بیت نہیں آیا. حتیٰ امام حسن اور امام حسین کا لائف سٹائل بہت ڈیفرنٹ تھا امام علی علیہ الصلوۃ والسلام سے. آپ نے سنا ہوگا مروان ابن حکم نے کتنی دفعہ امام حسن علیہ السلام کے بارے میں کتنی باتیں ایسی کہیں کہ تمہارے بابا جو ہے ایسا لباس پہنتے تھے اور آپ ایسا لباس پہنتے ہیں. تو آپ نے فرمایا تھا کہ میرے بابا کا جو زمانہ تھا وہ میرا زمانہ نہیں ہے. کیا یہ روایت صحیح ہے؟ ہاں صحیح ہے. امام حسن علیہ السلام کا تو آپ کا سخا, آپ کی کرم, آپ کی جائیداد. امام حسن علیہ السلام والسلام ایک بہت کامیاب بزنس مین تھے, بہت کامیاب, اور آپ کے پاس مال کی فراوانی تھی. آپ نے سنا ہوگا بہت سارے لوگوں کے بارے میں کہ انہوں نے اپنا مال جو ہے وہ راہ خدا میں 3 دفعہ سارا مال دے دیا ہے نا, اور بہت کچھ ان کو القب. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام نے لاتعداد مرتبہ اپنا سارا مال جو کچھ تھا وہ سب کچھ دے دیا, پھر بھی آپ کے پاس مال تھا. بہت امام حسن علیہ السلام کا گھر تو قبیلہ بنی ہاشم کا ابھی بھی اگر آپ گنبد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو صحن کی جانب کھلتا ہے وہاں کھڑے ہوں تو وہ پورا ایریا جو ہے وہ امام حسن علیہ السلام کا گھر ہے جو اب منہدم کر دیا گیا. تو آپ کا گھر تو عالی شان تھا. آپ نے روایات سنی ہوں گی کہ آپ کے دسترخوان پر لوگ آ کر ہماری زبان میں جو کہتے یخنی یخنی اور روٹی کھاتے تھے, جبکہ امیر المومنین اس دسترخوان پر نہیں بیٹھتے تھے, سخت روٹی توڑ کر کھاتے تھے. آپ نے وہ منتخب کیا تھا اپنے لیے. تو شاید سوال گستخانہ ہو اور میں باقی سب لوگوں سے بہت معذرت خواہوں کہ ان کا ٹائم لے رہی ہوں, لیکن بات یہ ہے کہ امام حسن علیہ السلام جو ہیں وہ اپنے بابا کو فالو نہیں کر رہے تھے. وہ کہتے ہیں نہیں, وہ کہتے ہیں نا کہ اسی وقت جب دسترخوان بچھا ہوا تھا تو کسی نے ان کے کھانا لے جانا چاہا کہ باہر ایک شخص کو دیکھ کے آیا ہوں کہ وہ کیسی سوکھی روٹی کھا رہا ہے گھٹنے سے توڑ کے. تو آئی مین اور امام حسن علیہ السلام کی مجھے ایک روایت صحیح سے یاد نہیں ہے کہ ان کا یہ ہے کہ انسان کی فقیری جو اس کے دل میں ہے اس کے لباس میں نہیں ہے, کچھ ایسا سا ہے ان کا قول. تو پھر یہ ان کے قول سے مطابقت, قول اور فعل سے بھی مطابقت نہیں ہے کہ وہ خود تو کہہ رہے ہیں کہ لباس جو ہے اس میں عظمت نہیں ہے انسان کی. لیکن مجھے صحیح سے یاد نہیں ہے, میں اگلی دفعہ اگر مجھے صحیح یاد ہوا تو میں آپ کو ضرور سناؤں گی. وہ جس میں صاف پتہ چلتا ہے کہ امام حسن علیہ السلام جو ہیں وہ لباس کی زینت کے قائل نہیں ہیں, اچھے لباس کے قائل نہیں ہیں. اس روایت کے مطابق یہ مجھے یاد ہے کہ اس کے نیچے چھوٹا سا لکھا ہوا تھا بہار الانوار, تو اس میں سے لی گئی ہے وہ. سو آئی ڈونٹ نو کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اور ہمارے آئمہ کی عظمت تو ہی ان کی سادگی میں ہے. اگر وہ بھی دنیا داری کرنے لگیں تو پھر ان میں اور ہم میں کیا فرق رہ جائے. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں, میں غلط ہوں گی, کہ ہو سکتا ہے کہ کچھ جو علماء حق یا علماء سو ہوتے ہیں ان میں سے کچھ علماء سو کا دل چاہا ہوگا کہ وہ اچھا رہیں, اچھا پہنیں, اچھا کھائیں, تو یہ روایات جو ہیں وہ بنائی ہوں. لیکن امام حسن علیہ السلام کی بہت سی ایسی روایات ہیں جو کنٹراڈکٹ کرتی ہیں ان کا جو رہن سہن ہم ان کے لیے منسوب کرتے ہیں ان روایات سے, اور مجھے بھی وہ صحیح یاد نہیں ہے. جب میں انشاءاللہ اکٹھی کروں گی آپ کو ضرور سناؤں گی. ضرور آئی ایم سوری کہ میں نے بہت سارے لوگوں کا کافی وقت لے لیا اس چیز میں. بہت سارا کوئی مسئلہ. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں انڈیا سے سمرین بانو جی. میرا سوال یہ ہے, پورا چھا گئے جی, آپ نے موقع دیا ہم لوگوں کو, خوشی خوشی جیتنے دیں گے, مسئلہ نہیں ہے. میں تو بہت بڑی فین ہوں. نہیں سلام, ہم انڈیا والے آپ کے بہت فین ہیں. سلامت رہیں, بہت شکریہ. میں کسی قابل نہیں آپ لوگوں کی طرح کے پاس. بہت دعائیں ہم لوگوں کی آپ کے لیے. کسی نے لکھا ہے بھارت کی جے ہے وہ. میرا سوال یہ ہے میم کہ جیسے کہ ہم لوگ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں اور
ये है कि कभी कभी हम लोग हिजाब ऐसे तो करते हैं मुकम्मल, लेकिन कभी कभी ये होता है मेरे घर में कोई नामहरम आ जाता है, अचानक से आ जाता है, हमें पता नहीं चलता है, तो कभी कभी मेरा सर भी खुला होता है। तो क्या इसका गुनाह है कुछ ज्यादा? ये तो नामहरम तो देख ही रहा। आप केयरफुल जरूर रहें, ठीक है। और हमारे यहाँ कल्चर ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ जो है वो मर्द इस तरह से ट्रेन नहीं होते। जैसे हम मेरी अपनी जो फैमिली है मेरे पेरेंट्स की साइड की, तो सारे उस्मा कह रही है पाकिस्तान जिंदाबाद। ये क्या शुरू हो गया ना। एनीवेज, अच्छा जो मेरे पेरेंट्स की उधर पर क्या है कि हम लोगों को सबको पता है ख्याल रखना है, तो हम जो खवातीन का एरिया होता है वहां रिलैक्स, जहां पर अंदेशा होता है कोई आ सकता है तो वहां पर मुहज्जब लाइक प्रॉपर हिजाब करके, यू नो, कि ऐसा ना हो कि आने वाले को शर्म आ जाए कि ये यानी तैयार नहीं था या मैं गैर मुनासिब जगह पर चला गया। ठीक है, तो जी, जरूर ऐसा होता है होना। कभी कभी, अचानक ये होता है कि कोई आता है तो हम लोग कहीं भी छुप जाते हैं, लेकिन कभी कभी ये होता है कि उसको देखना भी होता है तो हमारा दुपट्टा कभी कहीं और रखा होता है, किचन में होती हूँ इसलिए बहुत हाँ, मुश्किल हो जाती है, तो ये बहुत बड़ा मरहला है। तो ऐसे मुकम्मल मतलब जी हर जगह हिजाब करते हैं, लेकिन ये अचानक से हो जाता है तो ऐसा लगता है कि हिजाब करते हुए भी हम लोग नामहरम के सामने आ जाते हैं। केयरफुल रहें, जरूर केयर करें। आप अगर आपको पता है मिसाल के तौर पे कि आपके बेडरूम में तो कोई नहीं आएगा तो आप वहां जरा रिलैक्स हो जाएं, लेकिन अगर आपको किचन या दरवाजे के या गेट के नजदीक का एरिया है तो वहां जरूर केयरफुल रहें। कोशिश करें कि हल्के अच्छे दुपट्टे जो होते हैं घरों में पहनने वाले वो आपके साथ रहे, उसकी आदत डालनी पड़ती है ना। हर टाइम डाल लें ये तो हाँ, ज्यादा थोड़ा बेस्ट। सा हम अपनी आदत डेवलप कर लें, क्योंकि हम सोशल नॉर्म्स और लोगों की जो आदतें हैं उसको तो नहीं बदल सकते। हुमैरा, बहुत शुक्रिया। बांग्लादेश भी मैदान में आ गया, सदफ। वालेकुम मैम मलेशिया से जाती सलाम रहमतुल्ला। हूँ मैम, मैं बहुत आपकी फैन हूँ। मेरे सवाल तो बहुत सारे थे लेकिन सवाल नहीं पूछूंगी, बहुत खुश हूँ आपको देख के मैम। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, सलामत रहें, आपके जजाकुमुल्लाह। लिए बहुत सारी दुआएं मैम, हम लोग बहुत को भी दुआ शुक्रिया, मुझे में बहुत याद। जरूरत है आप सबकी दुआओं की, और मैं हमेशा दुआगो रहती हूँ जो जो लोग मेरे लिए दुआ करते हैं, स्पेशली जब मैं ज्यारात के लिए जाती हूँ शबे जुमा, या जब भी दुआ का एक माहौल या कैफियत हो तो हमेशा दुआ करती हूँ सबके लिए। जी मैम, थैंक यू सो मच। अस्सलाम जजाकुमुल्लाह। वालेकुम, वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया, मैं आपकी सबसे बड़ी फैन हूँ। अगर थैंक यू सो मच। आप मुझे जानते हैं, मैं आपको जानती हूँ। जी एक बार कोयटा में मिली थी हाँ, बसीरा। जी, मैं हाँ ना, मैंने गेस कर ली, मैं नहीं भूलती। कैसी हो आप, ठीक ठाक? जी जी आपके बसीरा, आप क्या पूछना चाहेंगी? मैम, यहाँ पर जो हम रहते हैं लाइक उसके उसके स्कूल का माहौल बहुत बुरा है, और कभी कभार हमें उसकी तरफ राग़िब करने का कहता है, तो हम उस टाइम में क्या करें? क्या करने को कहते हैं, सॉरी? जो लाइक अपने ईमान से बाहर करने का, जो हमारे स्कूल का माहौल है वो मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन कभी आप कभार एक एग्जाम्पल देंगे मुझे? एग्जाम्पल हमारे स्कूल में लाइक बहुत ज्यादा दो आई थिंक सॉरी, लोगों को बहुत ज्यादा एफ बोलते हैं या बी बोलते हैं, अच्छा तो लाइक मुझे पसंद नहीं है, लेकिन कभी कभार जो वो लोग बोलते हैं तो मुझे उस मुझे हाँ। सिखाते हैं वो लोग। आप आपका कहने का मतलब ये है कि जो लैंग्वेज वो इस्तेमाल करते वो अप्रोप्रिएट नहीं है, जी बहुत रफ है ना? अच्छा, दो चीजें, एक तो बसीरा याद रखो कि हर जगह सब बुरे नहीं होते, ठीक है?
یقیناً آپ کے آس پاس اچھے لوگ بھی ہوں گے, ٹھیک ہے؟ ہمیشہ ہم اگر اپنے اطراف کے لوگوں کو یا جس سرکل میں ہم موو کر رہے ہیں یا رہ رہے ہیں, اگر سب کو ہم برا سمجھنا شروع کر دیں گے نا تو ہمارے لیے ہی جینا مشکل ہو جائے گا, ہماری اپنی پرسنالٹی نگیٹو ہو جائے گی, ٹھیک ہے؟ ہو سکتا ہے کہ آپ اچھا گمان رکھیں, ہو سکتا ہے کہ وہاں بہت سارے لوگ ایسے ہوں جو اچھے ہوں گے, صحیح؟ دوسری بات یہ کہ اگر آپ کو اچھا سرکل, اچھی کمپنی, اچھے فرینڈس نہیں ملتے تو پھر آپ کو پوری خوشی کے ساتھ اپنے آپ کو اکیلا رہنے کا عادی بنا لینا چاہیے. یہ نہیں کہ ہاں تو پھر خوش رہیں, ہاں ڈونٹ وری, پھر تو آپ بالکل پریشان نہ. کبھی کبھی رونا آتا ہے کیونکہ لائک اسکول میں اکیلے ہو, کسی کی ہونا ضروری ہے. نہیں نہیں, آہستہ آہستہ آپ اپنا ایک سرکل بنا لو گی, آپ کو پتہ ہے ہو سکتا ہے دو تین آپ جیسے اور بھی اکیلے ہوں. آپ پوزیٹو رہو تو انشاءاللہ آپ کا اپنا ایک آپ جیسے اچھے بچوں کا, سیولائزڈ اور ریسپیکٹ فل بچوں کا ایک اچھا سا سرکل بن جائے گا, ٹھیک ہے؟ شکریہ میم. میرا ایک اور سوال ہے, یہاں پر اذان نہیں ہوتا تو ہم موبائل پہ اذان کرتے اور نماز پڑھتے, اس میں کیا کوئی پرابلم ہے؟ نہیں نہیں نہیں. اچھا بصیرہ, مجھے پتا ہے کہ آپ سڈنی میں رہتی ہو, پتا نہیں آپ یہاں پر کہہ رہی ہو تو یہاں پر سے مراد کوئٹہ کیسے ہو سکتا ہے, یو نو؟ تو میں بصیرہ کو جانتی ہوں, جب ہم میں سڈنی میں تو آپ سے نہیں ملی تھی, میں کوئٹہ میلبرن میں ہوں. آپ میلبرن میں ہیں, ہاں میں میلبرن نہیں آ سکی تھی. اینی ویز, تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کے ایریا میں اذان نہیں ہوتی, آپ کے پاس اوقات نماز ہیں اور آپ کے فون سے نماز سوری اذان آتی ہے تو یہ بالکل مناسب ہے, آپ پڑھ سکتی ہیں, بلکہ بڑی اچھی بات ہے. جی بہت شکریہ, جزاکم اللہ, سلامت رہیں. السلام علیکم میم, میرا آپ سے ایک کوئسچن ہے. علیکم السلام. جی ایک پہلے یہ بات کرنی ہے کہ میں آپ کی بہت بڑی فین ہوں اور آپ کو بہت زیادہ سنتی ہوں. آپ کی محبت فین نہیں کہے نا, ہم دوست ہیں. تو ابھی فرسٹ ٹائم مطلب میں نے آپ کی اس طرح سے زوم آئی ڈی کو جوائن کیا ہے, تو یہ میں نے پوچھنا تھا کہ آپ ہر ٹیوزڈے کو آیا کریں گی لائیو؟ جی انشاءاللہ, جب تک صدف بلاتی رہیں گی میں آتی رہوں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اور میں نے بھی فائدہ رخ کہیں اور کر دیا ہے انشاءاللہ. میں آپ سے یہ بھی پوچھنا تھا, میں میرا ایک چینل ہے یوٹیوب پہ, تو اس کے لیے میں آپ کا ایک انٹرویو لینا چاہتی ہوں, تو اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو آپ مجھے بتائیں, یا اگر آپ اسلام آباد میں کسی جگہ پہ ہیں تو میں وہاں پہ آ کے آپ سے لائیو لے لوں گی. آپ میرے کسی ڈبلیو آ جائیں, وہاں کر لیں گے, ٹھیک ہے جی. آپ نے کوثر دیکھا ہے؟ اچھا اچھا اچھا, جامع الکوثر. آپ وہاں کسی ٹائم آ جائیں تو ہم وہاں کر لیں گے, ٹھیک ہے؟ ابھی نیکسٹ فیو ڈیز میں ذرا فارغ ہوں, کالجز بند ہو گئے. اچھا اچھا صحیح, تو میں آپ سے کسی طرح کانٹیکٹ کیا جا سکتا ہے مطلب زوم کے علاوہ؟ ہاں اگر آپ سے مطلب آپ سے صدف دے دیں گے, آپ صدف میرا نمبر آپ دے دیں گے؟ I'm so sorry, میں فون سے ہی لاگ ان. جی جی, یہ آپ کون ہیں؟ سوری آپ کا نام کیا ہے؟ ہلو جی, آپ کا آپ نے اپنا نام بتائیں گی تاکہ میں آپ کو پرائیویٹ میں جو ہے وہ میسج کر دوں. میرا نام صباحت ہے, صباحت. اوکے جی, میں نے آپ کو انسٹاگرام پہ ان باکس میں بھی میسج کیے تھے, صباحت مغل کے نام سے آئی ڈی ہے. انسٹاگرام پہ تو میں اتنا کرتی رہتی ہوں, نہیں انسٹاگرام. جی سوری سمجھ نہیں آئی. میں لائیو سیشن انسٹاگرام پہ زیادہ کرتی ہوں اس کمپیئر ٹو یہ ویکلی والا, نہیں لیکن میں نے آپ کو ادھر ان باکس پہ میسجز کیے تھے بٹ آپ کا ریسپانس نہیں آیا تھا. اگر مطلب آپ مجھے
नंबर दे दें ऐसा कोई जिससे आपसे मैं रابطہ कर सकूं। तबाहत आपको सदफ दे देंगे, ठीक है जी। जी आपका सवाल क्या है? जी आपका सवाल क्या था? ये बस मैंने आपसे इसी रिलेटेड पूछना था, इंटरव्यू से रिलेटेड ही, और यही पूछना था कि आप हर ट्यूसडे को मतलब आया करेंगी ना? तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी इंशाल्लाह, बस ये मैंने पूछना था आपसे। थैंक यू सो मच। सबाहत से क्वेश्चन है, सबाहत जब आप इनका इंटरव्यू करो ना तो इनके हस्बैंड का भी पूछना है, इनके बच्चों का पूछना है, सारा कोई पूछना है, क्योंकि हमें हमें जानने में बड़ा अच्छा लगेगा कि ये कौन है, क्या है, पेरेंट्स कैसे हैं, इनकी शक्ल किस पे है, ये सारा कुछ पूछना है इनसे। जी जी इंशाल्लाह जरूर जरूर, इन्हीं का ही पर्सनल इंटरव्यू लेना चाह रही थी। आप बता दो कब कब आप करो, बहुत अच्छी लगती है आपका इंटरव्यू। ओके थैंक यू जी। ये जो आपने नंबर भेजा है ये इनका ही नंबर है ना? मैंने भी आपको बहुत दफा मैसेज किया है, आपने रिप्लाई नहीं किया अभी तक। मैं इस नंबर पे कांटेक्ट करूंगी आपसे इंशाल्लाह। जी जरूर इंशाल्लाह सबाहत, आई एम सॉरी अगर मैंने आपके मैसेजेस का जवाब नहीं दिया। मैं अलग हूँ, मैं रिदा हूँ। थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच जी। रिदा आपका मैंने मैम आपको फेसबुक पे भी कई दफा मैसेज किए, मैंने आपको व्हाट्सएप पे भी किए, अभी तक आपका कोई रिप्लाई नहीं आया, और मैं रोज जाना अपना व्हाट्सएप चेक करती हूँ, शायद आप रिप्लाई कर दें। अभी ये खत्म होगा ना इसके बाद करना, ठीक है? मैं जरूर जवाब दूंगी रिदा। प्लीज प्लीज निदा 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 जहरा निदा जहरा, और मैंने रजिया बाजी से आपका नंबर लिया था, उनसे तो मेरी बात होती रहती है, लेकिन आपसे बहुत शौक है बात करने का, मेरी बच्चियों को बात करने का बहुत शौक है। हाजिर जनाब। बहुत फैन है वो आपकी, बहुत बहुत लाइक करती हैं, जबकि छोटी छोटी सी हैं अभी, लेकिन मजलिस लगाते हैं तो आपको सुनती हैं, देखती हैं, तो मैं उनसे कहती हूँ कि ऐसा बनना है। नहीं बेहतर बनना है जनाब फातिमा की कनीज बनना है, हम गुनाहगार। प्लीज जरूर रिप्लाई कीजिएगा, क्योंकि मुझे पर्सनली भी कुछ आपसे पूछना है जो मैं इस तरह भी नहीं पूछ सकती, तो जरूर बड़ी मेहरबानी होगी। आपका शुक्रिया, सलामत रहें। अस्सलाम वालेकुम जी मैम। खदीजा वरहमतुल्लाह। खदीजा मेरा आपसे सवाल ये था आजकल की यंग लड़कियों के बारे में, कि आजकल बच्चियां जैसे अगर शॉर्ट स्लीव्स हैं तो उसके ऊपर स्लीव्स पहन लेती हैं, या फिर जैसे अगर गाउन या फ्रॉक पहनी है उसके नीचे टाइट्स पहन लेती हैं, तो क्या आपके ख्याल में ये मुनासिब है? शरई हिसाब से हिजाब में आता है कि अगर जैसे आपकी जो पिंडली है उसकी शेप नजर आ रही है, या आपकी कोहनियों के नीचे से वो शेप नजर आ रही है बाजू की? एक तो ये क्वेश्चन, और दूसरा ये क्वेश्चन कि आजकल थोड़ा सा बच्चियां थोड़ा सा जरा मेकअप के हवाले से, कि मैंने तो ये सुना है और मैं इसको फॉलो भी करती हूँ कि अगर मेकअप कर लिया जाए तो चेहरा छुपाना वाजिब हो जाता है। तो आजकल बच्चियां ये टिंट और इस तरह की चीजें इस्तेमाल करती हैं, तो क्या ये भी तो मेकअप में ही आता है ना? और लिप बाम टिंट लगाती हैं बच्चियां, जिससे ना आपके जो चीक्स हैं वो जरा ब्लश कर जाते हैं। अच्छा अच्छा हाँ, मतलब ये टीन एज लड़कियां आजकल बहुत यूज करती हैं ये चीजें ना। तो ये मेरे दो चीजें पूछनी थी, एक स्लीव्स का जैसे कलाइयों की शेप नजर आती है जिसमें प्रॉपर आपके बाजू की शेप, और फिर जब टाइट्स पहनती हैं बच्चियां, मतलब अदरवाइज वो कवर्ड हैं, जैसे घुटनों तक, अगर घुटनों से नीचे तक अबाया पहनी हुई है, लेकिन अगर नीचे टाइट्स पहनी हुई है तो उसमें तो शेप नजर आ रही है टांगों की। जी अच्छा, अगर स्किन स्किन टाइट लिबास, चाहे वो किसी भी बॉडी पार्ट का, ठीक है, स्किन टाइट हो, यानी आपकी शेप जो है वो ऑब्वियस हो रही हो, तो वो हिजाब के जुमरे में नहीं आती, ठीक है? शेप का पता चलना मुनासिब नहीं, मुनासिब क्या वो हिजाब में नहीं आता। बहुत सारे लोग स्कार्फ पहनने को हिजाब समझते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया शुरू में, किसी ने क्वेश्चन किया था कि आपकी जो बॉडी शेप है वो प्रोमिनेंट ना हो और आपकी स्किन जो है वो विजिबल ना हो, बॉडी स्किन। कभी ऐसा होता है कि ढीला तो पहना होता है लेकिन वो सी थ्रू होता है, तो वो भी हिजाब के उसमें नहीं आता, सही है? और दूसरा आपने क्वेश्चन किया था,
मेकअप का. अच्छा, मेकअप का यह है कि एक जैसे पाकिस्तान इंडिया के अंदर या हम जो ब्राउन स्किन हम लोगों में सुरमा जो है वो मेकअप में शुमार नहीं होता, इसलिए क्योंकि बहुत सारे लोग लगाते हैं. नथ जो नाक में पहनते हैं ना, ये भी जीनत में शुमार नहीं होता क्योंकि बहुत कॉमन है. हाँ, एक अंगूठी का पहनना जीनत नहीं होता क्योंकि हर कोई पहनता है, यू नो. तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो बहुत हमारे यहाँ इतनी हर जगह हर कोई कर रहा होता है कि वो जीनत में शुमार नहीं होता. अलबत्ता अगर कोई चीज जो आपको ज्यादा अट्रैक्टिव खूबसूरत बनाती है और आपने उसको इसलिए किया है ताकि लाइक आप खूबसूरत दिखें, चाहे वो मेकअप में है या किसी और जुमरे में, तो उसको आपको हाइड करना है, कवर करना है. ठीक है, लेकिन हम मेकअप तो इसीलिए करते हैं ना कि हम खूबसूरत दिखें. तो फिर आप इसमें खवातीन के अंदर खूबसूरत दिखें, एक ऐसी जगह पे खूबसूरत दिखें जहाँ पे आपको पता है कि आपका एक्सपोजर ना महरम के साथ नहीं है, या फिर आप यूं कहें कि जैसे अभी आप बता रही हैं कि जाते स्कूल कॉलेजेस में यूनिवर्सिटीज में हर तरह के लोगों से आपका मिलना है ना, तो उसमें एक मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगाना मेरे ख्याल में वो तो इसलिए नहीं है, आप अपनी स्किन केयर कर रहे हैं ना. कि आपने थोड़ा सा अपने आप को, जैसे बाहर बहुत सर्दी है तो आप अपनी स्किन तो नहीं फाड़ेंगे, है ना, वो चीज एक अलग है. लेकिन आप जरा टचअप के नाम पे इतना कर रहे हैं कि आपने अपनी सारी डेंटिंग पेंटिंग कर ली है, अब आप नई एक हस्ती बन गए, तो जाहिर सी बात है फिर वो तो आती है ना. ठीक है, सही, बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच. सलामुन अलैकुम. अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह. जी, मेरा ये सवाल है कि क्या काला जूता पहनना सही है? जो जूता पहनना सही है ना, वो हमारे सोशल नॉर्म्स बहुत मुख्तलिफ हो गए हैं. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम येलो जर्द रंग का जूता पहनते थे. जी, अब हमारे लिए ये जूता पहनना, सोशल नॉर्म्स इतने मुख्तलिफ है ना, ब्लैक जूता पहनना कराहत है उसकी हदीस के अंदर, और उसमें फरमाया है मौला ने कि काला जूता पहनने से अकल जो है और जो हाफिजा मेमोरी है वो सुस्त हो जाती है. जी जी, तो ये हमें रवायात में तो मिलता है, लेकिन अब हमारे सोशल नॉर्म्स इतने मुख्तलिफ हो गए कि आप पीला जूता पहन के, तो बहुत सारे उलमा नजफ में अभी भी आप देखें तो वो जर्द रंग का ही जूता पहनते हैं. बहुत सारे लोग अभी भी, मैंने नजफ में और कौम में ये मुशाहिदा किया, वहाँ लोग अभी भी पहनते, फिर वो एक चीज बन जाती है. और लेकिन हमारी सोसाइटी में ये चीज जरा मुख्तलिफ हो जाती है, बल्कि वो लिबास शोहरा में आ जाती है, आप अलग ही नजर आने लग जाते हैं ना. जी, जैसे स्कूल में बच्चों को ब्लैक शूज पहनने हैं, मतलब 12 इयर्स बच्चों को ब्लैक शूज ही पहन के जाते हैं. बहुत सारी जगहों पे ब्लैक, ऑफिसेस के अंदर भी आप पीला जूता पहन के तो नहीं जा सकते ना. नहीं जा सकते, वही मैं कह रही हूँ. लेकिन जो हमें अहलुल बैत की तालीमात में मिलता है उसमें ब्लैक कलर के जूते के बारे में है कि हाफिजा कम होता है, मना किया, मना से मेरी मुराद के डिस्करेज किया. जी, तो हमें अवॉइड ही करना चाहिए ब्लैक पहनना. जी, थैंक यू, शुक्रिया बहुत बहुत. जी, सेम है, येलो और जर्द सेम कलर है. जी जी, थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम मैम. वालेकुम सलाम. मैं अनमता इंडिया से हूँ, आपको बहुत सुनती हूँ. जी, मैं अनमता इंडिया से हूँ. जी, बहुत पसंद करती हूँ, मैं आपको बहुत सुनती हूँ, कोशिश करती हूँ कि मैं अमल करूँ. मैम, मेरा एक सवाल ये है कि जो आईब्रोज हो हैं, हम थ्रेडिंग कराते हैं, तो ये इस्लाम की नज़र से हलाल है या हराम? क्योंकि कई बार मैंने सुना है बहुत सारे लोग कहते हैं कि नहीं ये हराम है, और इवन मेरी एक फ्रेंड है उसने मुझसे बताया कि अल्लाह ने लानत करी है ऐसे लोगों पर जो आईब्रोज बनवाते हैं. तो मुझे इसके बारे में ना प्रॉपर मतलब चाहिए थी इंफॉर्मेशन कि हम, क्योंकि मैं पूछना था कि मैं ये काम कर रही हूँ तो क्या ये इस्लाम की नजर से, इस्लाम के दायरे में ये हलाल है या हराम? तो आप मुझे प्लीज थोड़ा सा इसके बारे में बता दें. जी अनमता, आपने जिनसे सुना होगा अहले सुन्नत के हाँ ये एक राय, ये ओपिनियन मौजूद है जी मेरी कि वो आईब्रोज बनवाने को
गुनाह समझते हैं. जी जी ठीक है. अच्छा, अहले तशरीह के अंदर ऐसा नहीं है. हमारे कहीं पे भी अहले तशरीह उलमा मराजीन में डिस्करेज नहीं किया गया. अब अनमता, आप शिया हैं या सुन्नी? मैं शिया हूँ. तो फिर आपके लिए कोई मसला नहीं. हाँ, हमारे कुछ सुन्नी हमारी सुन्नी बहनें ऐसी होती हैं कि जो ये ओपिनियन रखती हैं, जब वो अपने उलमा से पूछते हैं तो उनको यही कहा जाता है कि डिस्करेज किया जाता है आईब्रोज बनाने से या बाल उधेड़ने से, चाहे वो मूछे ही क्यों ना हो ना, वो तो कहते हैं ये बिना मुंडा हो, तो वो इसको भी डिस्करेज करते हैं. तो हम उनकी जो राय है उसका एहतराम करते हैं, उसमें कोई वो नहीं है. उनके यहाँ ये फतवा मौजूद है, ठीक है, उसके पास, उसके लिए उनके पास बड़े रेफरेंसेस भी हैं और वो मना करते हैं, अच्छी बात है, वो उनके लिए है. लेकिन हमारे मराजीन उस चीज से डिस्करेज नहीं करते. ठीक है, थैंक यू मैम. और मैम मेरा दूसरा सवाल एक ये है कि जो नमाज नाफिला नमाजें होती हैं, तो आप बस मुझे थोड़ा सा उसका तरीका बता दीजिए. नाफिला नमाज के बाद समझ नहीं आई. जैसे मैम हम फर्ज नमाजें जो हैं हमारी, तो वो हम पढ़ते हैं, जैसे दिन की 17 रकअत है, ठीक है. मैंने एक जगह सुना था कि मोमिन की निशानी है कि वो 51 रकअत नमाज पढ़ता है, 11 रकअत हम नमाजें शब पढ़ते हैं, और 17 जो है वो दिन की नमाजें, जैसे 2 रकअत हम सुबह. आपकी ना आवाज बीच में ब्रेक हो रही है अनामता, बीच में कुछ बचता है. अच्छा, आपने कहा 51 रकअत पढ़े तो? जी, मैंने सुना है उलमाओं से कि जो है 51 रकत है हमारे यहाँ, 51 रकत नमाज है, जो मोमिन की निशानी है कि वो 51 रकत नमाज पढ़ता है. तो जैसे अब 11 रकत जो है वो हम नमाज शब पढ़ते हैं, 17 रकत हमारी दिन की नमाज है, जैसे 2 रकत फज्र की, 2 4 रकत जोहर की, 4 असर की, इस तरीके से. और उसके बाद जो बचती वो नमाज का मैं आपसे थोड़ा सा सिलसिला जानना चाहती हूँ, जैसे जो फर्ज नहीं है नाफिला नमाजें हैं, मतलब वो फर्ज नहीं है, उसके साथ हमें पढ़नी है, तो वो तो शायद हमारे में भी पढ़ी जाती है, लेकिन हम लोग हमारे में वो शियाओं में भी पढ़ी जाती है, शियाओं में भी पढ़ी जाती है वो, तो आप उसका थोड़ा सा बता दें कि किस तरीके से पढ़ी जाती है, मुझे वो जानना है. अच्छा, जो नाफिला नमाजें है ना, मुस्तहब नमाजें, उनकी तादाद में शिया और सुन्नी में कोई फर्क नहीं है. ठीक है, उनकी भी मुस्तहब नमाजें हर वाजिब नमाज के साथ, हर फर्ज नमाज के साथ बराबर है. हमारे यहाँ भी सेम रिवायत है. ठीक है, और जो नाफिला नमाजें हैं वो हमेशा 2-2 रकती होती हैं. सही है. अच्छा, जैसे फजर की नमाज है ना. जी जी, फजर की नमाज जैसे हम 2 रकती पढ़ते हैं ना, इसी तरह से नाफिला नमाजें भी, चाहे वो गुफैला हो, एक नमाज वित्र जो है नमाज शब में जो है वो 1 रकत नमाज है, उसके अलावा सारी जो नमाजें हैं वो 2-2 रकात होती हैं. ठीक है, अब नमाज फजर के साथ 2 रकत है, इसी तरह नमाज जहर और मगरिब और ऐशा, इन 5 नमाजों के साथ जो नवाफिल हैं वो मौजूद हैं. दूसरी बात ये कि आप नमाज शब जो सारी जितनी भी नाफिला नमाजें हैं, इसमें भी अगेन शिया सुन्नी का कोई फर्क नहीं है, सारी मुस्तहब नमाजों में सबसे अफजल तरीन जो नमाज है वो नमाज शब है. जो नमाज शब को अदा करे वो तमाम नवाफिल और वाजिबात के लिए एक सप्लीमेंट है. ठीक है, और नमाज शब के अंदर भी फजीलत यह है कि इंसान अपनी वाजिब कजा नमाजों को जो उसमें 8 रकत हैं उनको अदा करे. ठीक है, 3 रकात तो नमाज शब की हो गई ना. ठीक है, उसके अलावा जो 11 है ना, जो 8 हैं वो अपनी कजा नमाजों को अदा करे. दुरुस्त, तो आप यानी मैं एक बात यहाँ जरूर इसमें ताकीद करूंगी कि हम अपनी वाजिबात को जिनके हम मसूल हैं, जवाबदेह हैं, जिनका हमसे सवाल किया जाएगा, हिसाब किताब मांगा जाएगा, हम उसको इम्प्रूव, उसको बेहतर,
और उसके अंदर क्वालिटी ज्यादा लाने की, खुद को इबादत में थकाना नहीं चाहिए बल्कि क्वालिटी इबादत करने की कोशिश करनी चाहिए। आप समझ रही हैं मेरी बात? तो उसके लिए बेहतर है कि हम वाजिबात पर अपना जरूर ज्यादा एक ताकीद रखें, ठीक है। हाँ, वाजिबात अदा करने के बाद नाफिला जो है वो हमारी वाजिबात में एक सपोर्ट और एक आप कहें कि हमारे फोकस को और ज्यादा बेहतर करने में मदद जरूर करती है। अस्सलाम वालेकुम साकिरा, मैं कुलसुम हूँ हैदराबाद इंडिया से। एक्चुअली हम लोग जब ये क्वेश्चन आंसर सेशन होता है तो बच्चे भी हमारे साथ बैठ के अक्सर सुनते रहते हैं। तो मेरे दो लड़के टीनेजर्स हैं, 14 और ऑलमोस्ट 18 होने वाला है। तो जो बड़े वाले हैं वो काफी स्पोर्ट्स एंथुजियास्टिक है और बहुत ही उनके बहुत पैशनेट है क्रिकेट के बारे में, उनके एम्स बहुत हाई है। लेकिन अब क्योंकि वो 12th में है तो हम थोड़ा उन्हें एकेडमिक्स के तरह कोशिश कर रहे हैं कि ये सीरियस हो जाए। और वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है पढ़ाई में बच्चे सब, लेकिन ये है कि अब जिस तरह का माहौल है यहाँ पे स्पोर्ट्स को लेके, काफी पॉलिटिक्स है, काफी यानी जो बच्चे ऑनेस्ट पैशन से आ रहे हैं वो हमें पता है कि दे कैन नॉट टेक इट एज अ करियर। तो कहीं ना कहीं हमें ये पता है कि बच्चा बहुत ऑनेस्ट है खेल को लेके, अपना आगे बढ़ना चाहते हैं और ये भी समझ रहा है कि भाई एकेडमिक्स भी मेरे लिए बहुत जरूरी है। तो क्योंकि हम दोनों हस्बैंड वाइफ भी हम मास्टर्स कर रहे हुए, हम दोनों भी प्रोफेशंस में हैं, तो हमें लगता है कि भाई यकीनन एकेडमिक्स तो जो भी फील्ड आपको लेना है लेकिन एकेडमिकली यू हैव टू रीच टू अ सर्टेन लेवल। अच्छा, अब ये एक चीज है, इनका जो दोस्त सर्कल है वो ज्यादा एक्टिव रहना है या बाहर घूमना फिरना है, तो ये थोड़ा सा अवॉइड करते हैं क्योंकि इन्हें पता है कि भाई बच्चे इनके साथ वाले स्मोक भी कर रहे हैं या निकल भी रहे हैं कहीं और हरकतों में, तो इन्हें लगता है कि नहीं वो गलत है, तो बेहतर है मैं अवॉइड करूं, मैं घर में रहूं। और अल्हम्दुलिल्लाह नमाज के बच्चे, लड़के तीनों बच्चे पाबंद हैं, बेटी भी छोटी है 10 साल की, तो वो उसको लग रहा है कि मेरे फ्रेंड्स भी मुझसे दूर हो रहे हैं, छूट जा रहे हैं, मेरा क्रिकेट भी छूट रहा है मुझसे, और ये पैंडेमिक आने की वजह से, तो हमें लग रहा है कहीं ना कहीं बच्चे ना एक तरह से अपने अंदर अकेले ना महसूस करें, हम उनसे छीन तो नहीं रहे कुछ, बचा एक एकेडमिक्स ही उनको पढ़ना है क्योंकि 12th आ रहा है। तो वो अभी उनका यही सवाल था कि ऐसा तो नहीं है कि मैं यानी मेरे दोस्त भी मुझसे छूट रहे, जब वो बुलाते तो मैं नहीं जाता हूँ अक्सर क्योंकि मुझे पता है कि फिर वो ऐसी हरकतें करेंगे कि मैं गुनाह में पड़ूंगा, कि टाइम वेस्ट करेंगे या इधर उधर घूमेंगे। तो वो अपने नफ्स पे कंट्रोल करना थोड़ा उन्हें वो भी आता है कि नहीं ये गुनाह है, मैं नहीं जाऊंगा दोस्तों के साथ। तो ही इज अ बिट कंफ्यूज्ड कि आप पूछें कि इंशाल्लाह मेरे लिए सब अच्छा तो होगा ना, कि मैं ये सब चीजें कर रहा हूँ, नमाज पाबंदी से पढ़ता हूँ, लेकिन क्यों मैं कन्विंस नहीं हो रहा हूँ अपने आप अपने करियर को लेके, कि मुझे लग रहा है कि मेरा क्रिकेट छूट रहा है मुझसे, मेरे स्पोर्ट्स छूट रहे हैं, मैं कुछ बन नहीं पाऊंगा आगे जाके, तो वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है उसमें। तो आपका बेटा मुझे सुन रहे जी जी, असद भी सुन रहे हैं, यहीं पर है वो। उनका नाम क्या? असद। असद, वाह क्या प्यारा नाम है। असद जी, जी, बाजी ले गए मेरे बच्चे। और क्या आपका नाम असद है, यू आर ऑलरेडी सक्सेसफुल। असदुल्लाह, सुभान अल्लाह, इतना प्यारा। एक तो असद आप कयामत वाले दिन ना अपने पेरेंट्स को दुआ दोगे, उन्होंने इतना प्यारा आपका नाम रखा है। मेरी बेटी का नाम है फातिमा, मेरे बेटे का नाम है हसन, छोटे का नाम है हुसैन, और मैं इनसे कहती हूँ कि कयामत वाले दिन तुम्हें पता चलेगा मैंने कितने अच्छे नाम रखे थे और इनकी तासीर कितनी प्यारी है, है ना। तो ये तो बहुत बड़ा काम आपका, आप समझे कि आपकी नैया तो पार करा दी, बस आपको ना बाहर कदम रखना है, और आप इस चीज को लेकर इस एज पर अभी परेशान ना हो। आपकी जो डेस्टिनी है, जो आपका मुकद्दर है, वो अल्लाह ने आपके इख्तियार में रखा है। अल्लाह ने तो यजीद को भी जो वो करना चाहता था उससे नहीं रोका, उसको कहा कर लो जो तुमने करना है। आप तो खैर चाह रहे हो, आप तो जनाब मुख्तार हो, आप तो जनाब हुर हो, आप तो बहुत भला सोच रहे हो, तो कैसे हो सकता है कि आपका रास्ता किसी भी तरीके से रुक जाएगा या बंद हो जाएगा।
मैं जरूर आपके पेरेंट्स से कहूंगी कि आपको एक दफा एक्सप्लोर करने का, एक्सपीरियंस करने का मौका जरूर दें, और फिर अगर आपको लगता है कि क्रिकेट के अंदर इतना कोई अच्छा माहौल नहीं है, हमें भी अंदाजा है कि उसकी दुनिया कैसी है, तो जाहिर सी बात है फिर अगर आप खुद अपनी मर्जी से उसको लेट गो करो तो, और फिर देखिए सिर्फ नहीं अनिल मुनकर जरूरी नहीं है, काफी नहीं है, उसके साथ अमर बिल मारूफ है, सिर्फ आउज़ुबिल्लाह पढ़ लेना शैतान को दूर करना काफी नहीं है, बिस्मिल्लाह भी उसके साथ है, कि आप ये कहें कि मैंने अगर बुरी कंपनी छोड़ दी है तो आपको अच्छी कंपनी भी अपने लिए रखनी होगी, है ना। तो ये सारी चीजें खुद ही प्लान करो कॉन्फिडेंस के साथ, अल्लाह पर तवक्कुल रखते हुए और अल्लाह पर भरोसा रखने के साथ। दूसरी एक चीज, अगर आप चाहते हो कि आप जाओ और चाहे आपके सामने कितना बड़ा तूफान क्यों ना हो, वो तूफान आप उसको पूरी ताकत के साथ ना सिर्फ फेस कर सको बल्कि उसको कॉन्कर कर सको, तो उसके लिए एक आपकी की जो है ना, वो पता है क्या है, आपका नाम असद है, आपको तो सुनने में और भी ज्यादा मजा आएगा, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिनके नाम से आपको नाम मिला है, जिनके नाम से आपको नाम मिला है, आप जब किसी मैदान में उतरते थे तो आप मैदान में उतरने से पहले सूरह इखलास पढ़ते थे, कुल हुवल्लाहु अहद, हाँ, और सूरह इखलास की वजह से आपको खुदा ने फतह और नुसरत दी है, ठीक है। तो आप जहां पर भी जाओ सूरह इखलास पढ़ो, आपको खुदा कामयाबी देगा। ये सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, सबके लिए है, और हम सबको ये सूरह इखलास जो है वो हर हर मुश्किल में, चाहे वो बीमारी है, चाहे वो मकसद में कामयाबी है, चाहे वो नया कारोबार शुरू करना है, चाहे वो घर के अंदर दाखिल होना है, चाहे वो बिजनेस के अंदर जाना है, बहुत इसके अंदर सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद, कुल हुआ है ना, ये जो हुआ है ना इसके अंदर इसमें आजम छुपा हुआ है, ये इसमें आजम जो है ये मोजज़े दिखाता है, मोजज़े जितने भी अंबिया ने जो जो मोजज़े किए हैं वो इसमें आजम की वजह से हैं, और अल्लाह ने इसमें आजम को सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद के अंदर रखा है। ये मेरा और आपका ईमान, या यूं कहें ये हमारी कैपेसिटी है कि हम कितना उस इसमें आजम को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकते हैं और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को या अपने रास्ते को, अपनी जर्नी को आगे लेकर जा सकते हैं, ठीक है असद। तो आपने, अगर आपके पास सूरह इखलास है, आपके पास कुल हुवल्लाहु अहद है, आपके पास खुदा का खौफ है, और आप जानते हैं कि जिनको आप छोड़ कर आ रहे हैं वो बुराई है, तो यकीन रखें आगे खैर, खूबी, कामयाबी आपका रास्ता देख रही है। इस यकीन के साथ आपने चलना है, ये सोचकर नहीं कि मैं लॉस्ट हूं, मैं कहां जा रहा हूं, नहीं, आपने शर को, अगर बुराई को छोड़ा है तो किस लिए, खैर के लिए ना, अल्लाह आपको खैर देगा, अल्लाह आपको भलाई तक पहुंचाएगा, ये उस खुदा का काम है। हमारा काम उसकी जानिब कदम बढ़ाना होता है, मंजिल वो देता है, वो यकीनन देता है, और अल्लाह की रहमत से आपने और मैंने और किसी ने भी मायूस नहीं होना, ठीक है। मेरी दुआएं भी आपके लिए बहुत सारी असर, जज़ाकअल्लाह, बहुत बहुत सुन रहे हैं असद, और मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपने इतने अच्छे से समझाया, और मुझे यकीन है कि बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट होगा असद के लिए इंशाल्लाह, मेरी दुआएं भी साथ हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। आपका तो नाम ही आखिरी बात हो गई है असद के नाम के ऊपर, आपको पता है हमारी तो फुल स्टॉप लग जाती है अमीरुल मोमिनीन का नाम आ गया, अकीदा, विलायत, बस नारा हैदरी और काम तमाम ना, बहुत खुश है सर, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाक वालेकुम सलाम, आपकी आवाज ब्रेक हो रही है, सदफ मुझे आपकी आवाज आ रही है, जी आ रही है, अब नहीं आ रही, जी सबसे पहले सलाम दी और खैर थे, और सबसे बढ़ के ये आप तरबियत है कि हमें आप जिस तरह गिना हुआ,
जी आवाज आ रही है? हेलो आवाज नहीं आ रही, सॉरी जी। हेलो जी आवाज आ रही है? आ रही है जी। मुझे आपसे ये क्वेश्चन पूछना था कि मेरी बेटी है जो 12 साल की है, लेकिन वो ऑटिस्टिक है, और ऑटिस्टिक होने के साथ साथ ADHD का भी उसका प्रॉब्लम है। आसान लफ्जों में अगर मैं ये कहूँ कि उसका जो दिमाग है अपनी उम्र से छोटा है। बच्ची माशाल्लाह 12 साल की हो गई है, काफ़ी हद तक अपने आप को संभाल भी लेती है और नहीं भी संभाल सकती, तो मुझे उसके साथ काफ़ी हेल्पफुल होना पड़ता है। अब उसको वुजू वगैरह का सब कुछ बताया है और समझाती रहती हूँ, साथ साथ उसको बताती रहती हूँ, लेकिन उसका जो बीमारी है उसकी वजह से उसको याद नहीं रहता, और कुछ उसके अंदर उस बीमारी की वजह से काफ़ी अखड़पना भी है बहुत ज़्यादा। लेकिन एज अ मम ज़ाहिर है मेरी ये है कि बच्ची को जितना हो सके समझाऊँ। मेरे आपसे ये दो सवाल हैं कि नमाज के लिए जब मैं उसको अपने साथ खड़ा करती हूँ तो बच्ची नमाज एक दो सेकंड के लिए या एक दो मिनट के लिए, क्योंकि उसकी बीमारी की नौयत कुछ ऐसी है कि वो थोड़ी देर कंसंट्रेशन उसकी होती है, फिर एकदम से वो अपने हाथों से खेलना शुरू कर देती है, एकदम से दूसरी तरफ चली जाती है। मतलब वो इस तरह एक नॉर्मल बंदा या एक 12 साल का बच्चा नमाज पढ़ता है, उस तरह नमाज नहीं पढ़ पाती। अब मैं भी चूंकि नमाज में होती हूँ तो जाहिर है मैं भी उसको नहीं कुछ कह सकती, लेकिन उसको मतलब साथ इसलिए रखते हैं कि उसको भी साथ साथ इन चीजों की समझ होनी चाहिए। दूसरा मसला ये है कि बच्ची जो है वो सर पे हिजाब का हाल नहीं ले रही है, मजालिस पे जाते हैं, सब जाते हैं, वहां पे लेती है। हमारे अपने घर का माहौल ऐसा है कि हमें बाहिजाब रहना पड़ता है, लेकिन आपकी आवाज फिर वो उस तरह नहीं कर पा रही जिस तरह एक 12 साल की बच्ची को होना चाहिए। अंडरस्टैंड कि उसकी बीमारी है या जो भी है, लेकिन इसका गुनाह क्योंकि अब जाहिर है वो एक नॉर्मल बच्चा नहीं है। जी आपको समझ आ रही है मेरी बात? जी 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 मैं अपनी बेटी के बारे में बात कर रही हूँ आप जी। तो वो उस तरह ना वो नमाज की पाबंदी हो पा रही है, यानी कि वो नमाज पढ़ती है लेकिन जैसे एक छोटा सा बच्चा खेल खेल में या कुछ ऐसा कुछ मिनट के लिए बराबर पढ़ेगी, फिर एकदम से उछलना कूदना शुरू कर देती है नमाज में, क्योंकि उसकी नौयत कुछ ऐसी है बीमारी की कि उसका कंट्रोल नहीं होता। सही, इस बारे में अगर बता सकें तो बताइए, क्योंकि मेरे जहन में ये होता है कि शायद को एक जाहिर है, लेकिन फिर मैं सोचती हूँ कि नहीं ये एक नॉर्मल बच्ची नहीं है, एक बच्ची की तरह उसको हम ट्रेन नहीं कर सकते। उसके बारे में बताएं कि अब उसका मुझे नहीं समझ आ रही कि उसको किस तरीके से ट्रेन किया जाए। जी प्लीज अब आप बताइए। थैंक यू, जज़ाकअल्लाह। देखिए एक बात तो आप वाज़ह समझ लें कि उसको अल्लाह ने जितना दिया है अल्लाह उससे उतना ही तलब करेगा, ठीक है? और इसके लिए आपको गिल्टी नहीं होना चाहिए, आपको अफसोस नहीं होना चाहिए, इसके लिए ये नहीं सोचें कि उसके अंदर कोई कमी है। सही है, हो सकता है कि हमारे पास यही फुकदान कहीं और, तो वो कुछ मिस नहीं कर रही, वो कुछ मिस नहीं कर रही। मैंने याद होगा शायद आप लोगों को कि मैंने सबसे पहली बात, मैं हमेशा जब भी कोई चीज आगाज होती है तो नियत के ऊपर बात करती हूँ, क्योंकि बुनियादी तौर पर अल्लाह को नियत चाहिए। अल्लाह को हमारे अमाल की कसरत से तो कुछ नहीं है, ठीक है? दूसरा ये कि आप उसके अंदर अगर समझ डाल सकें, दीन फहमी डाल सकें, तौहीद डाल सकें, रिसालत रसूल अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह से मोहब्बत, विलायत अली इब्ने अबी तालिब अमीर कायनात से मोहब्बत, अगर आप अहलुल बैत की मोहब्बत उनकी मारिफत डाल सकें, तो उसके बाद उसके साथ बल्कि आप उसकी जितनी इबादत अल्लाह के लिए है उसी पर उसको मुक्तफी रखें, यानी उसी को उसके लिए काफ़ी समझें, क्योंकि उसकी इतनी इससे ज़्यादा वो नहीं है। हम उन ऐसे बच्चों को या ऐसे अफराद को जो बड़ी भी उम्र में हो जाते हैं उनसे इससे ज़्यादा की नहीं तवक्को रखनी चाहिए, ठीक है? दूसरा ये, तीसरी बात ये कि जितने भी वाजिबात हैं आप तालीम दें, आप सिखाएं, हलाल और हराम का कॉन्सेप्ट दें, नेमत और अजाब का,
यानी अल्लाह जो हमें इनायत करेगा, सवाब जो देगा या जो अजाब देगा, ये कॉन्सेप्ट आप दे दें, सही। और उसके बाद जो बच्चा जितना उसको समझकर अपनी 100% एक कॉन्सेंट्रेशन देता है वही काफी है, दुरुस्त। और मुझे याद नहीं है आपका नाम क्या है, खुदावंद करीम ने इसको आपके लिए ज़ादे राह आखिरत बनाया। ऐसी औलाद आपसे, जो औलाद दुनिया में किसी भी हिसाब से नक्स रखती है या कमी रखती है, वो वालदैन के लिए, अगर वो उसकी अच्छी तरबियत करें, वो वालदैन के लिए ऐसी मोमिन औलाद आखिरत में इस सूरत में मुलाकात करती है। मुझे याद नहीं है किस इमाम से क्या हदीस है, लेकिन मुझे उसका मफहूम याद है कि इंसान जब अपनी उस औलाद से रोज़े जजा मुलाकात करेगा तो कहेगा काश खुदा ने मुझे एक भी सालिम औलाद ना दी होती। तो ये आपके लिए ज़्यादा राह आखिरत है, यह आपके लिए आखिरत का सामान है, और आप उन उसकी मदद या उसकी आप कहें कि जो तरबियत के लिए इतनी कोशिश कर रही हैं, ये सिर्फ उसके लिए नहीं है, ये आपके अपने लिए भी बहुत बड़ा खजाना है। मेरी दुआ है खुदावंदे करीम आपको इसमें कामयाब करे, और इंशाल्लाह वो आपके लिए ऐसा सदका जारिया साबित हो कि आपकी बरज़ख, आप माँ बाप की बरज़ख और महशर, मीज़ान, सरात, हर मंजिल आसान हो जाए इंशाल्लाह। आमीन आमीन जी, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, थैंक यू। सदफ, मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही। सबकी आ रही, सिर्फ आपकी नहीं आ रही। आई कैन सी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। मैं सबसे पहले आपको सॉरी कहूंगी, मैं बिनते जा रहा हूँ जो आपको बहुत डिस्टर्ब करती हूँ। नहीं नहीं, बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं किया आपने। मैं लिखा था भारत जी, वो मैंने ऐसे ही लिखा था, सॉरी अगर माइंड किया था। माइंड, आई डोंट माइंड। तो अच्छा, मेरा क्वेश्चन ये है कि वैसे टाइम बहुत हो गया, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि ये जैसे कवाली वगैरह होती है तो वो भी सुनना हराम है? कवाली नहीं, हाँ, उसमें म्यूजिक होता है थोड़ा बहुत। कवाली में अब तो बहुत म्यूजिक होता है जो हमें पता नहीं होता, लेकिन ये कि कवाली हराम नहीं है सुनना। सुन सकते हैं यानी, जस्ट लाइक आपदा परवीन वगैरह की जो होती है। आपदा परवीन वगैरह को इंडिया में भी सुनते हैं? नहीं, मैं पाकिस्तान से हूँ, कराची में। क्या होता है आपको? सॉरी, कवाली सुन सकते हैं, ठीक है। वैसे तो खातून का गाना, खातून का सिंग करना, गाना से मुराद गाना गाना जो है वो किसी भी एतबार से जायज नहीं है, उसकी इंडिविजुअल आवाज। आपने क्योंकि खातून का नाम लिया, इसमें मैं बयान कर रही हूँ, ठीक है। चाहे वो नौहा हो, चाहे वो कुरान की तिलावत हो, चाहे वो कोई नात हो या कोई और, जिस तरह आप कह रही हैं कवाली, तो ये तो अपनी जगह एक और बात हो गई, ठीक है। और अगर खवातीन पढ़ें तो ग्रुप के अंदर, वो भी ग्रुप ऐसा कि जिसमें पता ना चले कि किस खातून की आवाज है, ग्रुप इतना हो ना कि आवाजें आइडेंटिफाई ना हो रही हो, तो ऐसी सूरत में जायज है। और कवाली जो है, कवाली अपनी जगह वो अपनी जगह जायज है, क्योंकि कवाली कोई ऐसा कल्चर नहीं है जिसके अंदर लाहो लाइब हो, ठीक है। कवाली के बोल आप जानती हैं? जी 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 जी, बिल्कुल। और मैं दूसरा क्वेश्चन ये है कि जैसे अगर वैसे मुझे पता है कि मेरी फ्रेंड जो है मतलब थोड़ा सा मतलब हलाल और आराम में फर्क नहीं रखते, और वो अगर हम उनके घर जाते हैं और अगर हम उनके घर नमाज पढ़ते हैं या कोई चीज़ खाते हैं, हमें पता है कि मतलब वो सही अर्न नहीं कर रहे हैं, हमें पता है, और हम उनके घर कुछ खाते हैं तो मतलब ये खाना जायज़ या नहीं, या उनके घर नमाज पढ़ना, हमारी नमाज कबूल होगी? अवॉइड करें, ठीक है। नमाज पढ़ के चले जाएं या नमाज कजा होने से पहले निकल आए, और खाना पीना भी अवॉइड करें, रेकमेंडेड नहीं है। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के यारान में से, आपके चाहने वालों में से एक था, जिससे आप बात कर रहे थे, आपका उससे मुकालमा हो रहा था,
तो इमाम ने उसके जब कारोबार के बारे में पूछा तो पता चला कि उसने अपना कारोबार जो है वो उस जमाने के जो खलीफा थे अब्बासी खलीफा उनको दे रखा था। तो इमाम ने फरमाया कि तुमने ऐसा क्यों किया? उसने कहा कि क्योंकि वो मुझे अच्छा पे कर रहे थे, उसका अच्छा बदल दे रहे थे। तो इमाम ने फरमाया कि इनके साथ कोई मुआमला ना करो क्योंकि फिर तुम्हारी हमदर्दियां इनसे वाबस्ता हो जाती हैं ना। तो आप फिर इस चीज को जहन में रखकर अपने मामलात को देखें, ठीक है? ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और हाँ सॉरी, मैं आपको बहुत डिस्टर्ब करती हूँ कि व्हाट्सएप पे भी, तो बस मुझे नो प्रॉब्लम है, मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ एक्चुअली। मैं काफी मुझे मोटिवेशन मिली है आपकी स्पीच, काफी मोटिवेशन मिली है मुझे, मैंने इस पेंडेमिक में काफी आपकी स्पीचेस सुनी तो मुझे काफी मोटिवेशन मिली और थोड़ा सा इस्लाम की तरफ रुझान मेरा थोड़ा सा बढ़ गया। जज़ाकुमुल्लाह। बीबी ने आपको अपने लिए मुंतखब किया है, मैं कुछ भी नहीं हूँ, बीबी की अनायत है। थैंक यू सो मच। आपके अंदर नेक जज्बा है, सबके अंदर नेक जज्बा है जिसको अहलुल बैत कबूल करते हैं। नहीं, बार दफा होता है, सब कहते हैं कि मोटिवेशन चाहिए होती है, तो आपसे मोटिवेशन मिली है जी, अल्लाह कबूल करे इंशाल्लाह। मासूमा, कौन सी हदीस, मुझे याद नहीं आप कौन सी कंप्लीट करने के लिए कह रही हैं। जी हमारी होस्ट कहाँ गई, सदफ जी, सदफ की आवाज का मसला हुआ है। मैं अनमता, कैन आई आस्क अ क्वेश्चन अगेन? जी, जब तक सदा और मेरी आवाज नहीं निकालती उस तक आप लोगों ने जो पूछ लें पूछ लें। क्योंकि मुझे ना वो नमाज पढ़ते वक्त याद आता है, तो मेरे रूम में जो विंडो है उसमें मतलब मिरर है, उसमें मेरा रिफ्लेक्शन, क्या उसके सामने नमाज पढ़ना जायज है या नहीं? क्योंकि मुझे किसी ने बोला ये मतलब कराहत है, मकरूह है। और हेलो, अस्सलाम वालेकुम, अब आ रही है आपको मेरी आवाज? अब आ गई। मैं जो है वो अपने मोबाइल से कनेक्ट किया है, वरना ये मैंने कहा ये ऑन गोइंग सेशन चलता रहेगा, पूरी रात हो जाएगी। नहीं, कोई मसला नहीं। नहीं नहीं, मुझे हमें पूरा इरादा कर रही हूं। जी जी, नहीं हमें इस बात का पूरा ना कोई काम करके निकल जाए। जी जी, आपकी तरफ बहुत जो है वो लेट हो गया है, और जो है अब हम अपने प्रोग्राम का जो है इख्तिताम करते हैं। परवरदिगार हम सबको जो है वो जो है तौफीक दे के आप जो अपना इतना कीमती टाइम हमें देती हैं हम उस पर अमल भी करें, और हम सब बहुत तहे दिल से आपके शुक्रगुजार हैं, स्पेशली हमारी यूके की कम्युनिटी, क्योंकि उसको बहुत ज्यादा जो मैसेजेस आ रहे हैं कि इंडिया वालों ने जो है वो आपको हाईजैक कर लिया है और उनके क्वेश्चंस। और मैं बहुत खुश हूँ इस बात पे। मैम, हम इंडिया वाले आपके बहुत फैन हैं, बहुत बहुत चाहते हैं आपको हम लोग, बहुत आपकी मोहब्बत। जी जी, नहीं अमीन ने फरमाया ना कि खुदा ऐबों को छुपाता है और वो नेकियों को आम करता है, अच्छी बातों को आम करता है, तो बस अल्लाह ने ऐब छुपाए हैं और आप लोगों के दिलों में अल्लाह ने मोहब्बत डाली है, और इससे आगे कुछ भी नहीं है, सलामत रहे, खुश रहे, आबाद रहे। बहुत शुक्रिया। और मैं जो हूँ बहुत ज्यादा माजरत खा हूँ उन लोगों से जिनके जो है वो क्वेश्चंस रह गए हैं, जिन्होंने चैट में भी रखा था। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में हम ये कोशिश करेंगे। सदफ, मेरा क्वेश्चन रह गया। जी आप सदफ, एक क्वेश्चन प्लीज। हेलो, अस्सलाम वालेकुम ज़किया। वालेकुम सलाम। इफ्फत बोल रही हूँ मॉन्ट्रियल से। कैसी है आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी है? हम बहुत मिस कर रहे हैं आपको। बहुत शुक्रिया, सलामत रहे इंशाल्लाह। नेक्स्ट ईयर इस साल मुझे आना था आप लोगों के पास, लेकिन COVID-19 ने नहीं इजाजत दी। वही हम लोग है ना, और सब लोग आपका इतना तस्करा कर रहे होते हैं कि कब आएंगी, हमसे कब मिलेंगी ना, तो ज़किया इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह। तो मेरे पास ना ज़किया दो क्वेश्चन जो मुझे बड़ा वो कर रहे होते हैं। एक वो है जो मैं ऑयल लगाकर, अगर सर में आपके ऑयल लगाए और उसको आपने वजू कर रहे हैं तो क्या सही होगा या नहीं? मेरी फ्रेंड कह रही थी नहीं सही होता।
अच्छा, वुजू से पहले अगर आप ऑयल लगाते हैं तो केयरफुल रहें कि मसाह की जगह जो है ना, जहाँ मसाह करते हैं, यहाँ पर आपकी जो स्कल है वो चिकनी ना हो, ऑयली ना हो, उसकी जगह आप छोड़ दें, ठीक है, ताकि आप पानी अपनी स्किन तक पहुंचा सकें, ठीक है, सही। और इस हिस्से पर तेल छोड़ दें, क्योंकि वो अक्सर लगाओ तो पूरे सर में लग जाता है, और फिर वजू का टाइम हो रहा होता है, नमाज का, तो होता है कि कर लिया तो फिर लगता है कि नहीं ये सही नहीं है। अच्छी बात है, आप तेल लगा लेती हैं, आजकल तो कोई भी नहीं लगाता। सबके लिए ये एक रिमाइंडर है भाई, अपना अपना ख्याल रखें जी। और एक है कि जानमाज अगर बिछी भी है, मैं बिछा के रखती हूँ, क्योंकि वो फोल्ड बार बार करना, और वो कमरा बिल्कुल अलग है मेरा, तो उसमें वो जानमाज है बिछा के, मैं सोचती हूँ इसको सिर्फ थोड़ा सा फोल्ड कर दूं ऊपर से, तो फिर मैं, क्या ऐसा है, या फिर शैतान वैतान नमाज पढ़ने लगते हैं खड़े होकर उस पर, जब खुली हुई जानमाज अगर है। पढ़ने दे, शैतान नमाज पढ़ता है तो अच्छी बात है, क्या पता उसकी हिदायत हो जाए, नहीं पढ़ता वो फिर भी, उसको अल्लाह ने हजरत आदम दिखा दिए फिर भी उसने नहीं पढ़ी, नहीं पढ़ी तो बिछी रहे, कोई वो नहीं है, वो हमारी जाए नमाजों पर तो उसको कोई असर ही नहीं होगा, वो वहां हमें बहकाने आ जाता है शैतान। अच्छा, दूसरी बात ये कि एक चीज यहाँ, क्योंकि हम खाके शिफा तुर्बते खाके सैयद शहदा को रखते हैं जी, उसको अनकवर नहीं रखना चाहिए, ओके, ठीक है, उसको हमेशा कवर्ड रख, एक तो एहतराम भी है जो अपनी जगह है, लेकिन जो तुर्बत है इमाम की कब्र की, उसको हमेशा कवर्ड रखें, कवर्ड रखें, तो ऊपर से जैसे जानमाज फोल्ड कर दे, हाँ, जैसे एक छोटा सा भी रुमाल सा भी कभी सजदेगाह के लिए होता है, एटलीस्ट आप उसको अगर वो करके उसकी एक रिस्पेक्ट के लिए, एहतराम के लिए, वैसे भी जो मुकद्दसात हैं खाके शिफा के, उनमें से उसको कवर रखना, वरना जिन जो है ना वो हमसे ज्यादा इमाम हुसैन की खाक की मारिफत रखते हैं, और जिन इंसानों के ऊपर हैरत करते हैं, हैरत करते हैं कि कैसे इन्होंने अनकवर छोड़ दिया इसे, और फिर वो उसमें से बरकत उठा लेते हैं, उस खाक के शिफा की जो बरकत है ना, उसको उठाने की कोशिश करते हैं कि ये नाकदरी कर रहे हैं तो हम इसको ले लेते हैं, ठीक है। इसके जुमरे में हम जो हरम है उसको नहीं लेकर आएंगे, जितने भी हरम है मकाम मुकद्दसात हैं, क्योंकि वो तो खुद मलाइका के तवाफ के अंदर है, वो खुद हरम है, वहां पर अगर अनकवर हो तुर्बत आके शिफा तो उस पर हम वो ना करें, लेकिन अपने घरों के अंदर हम लोग जरूर उसको कवर करना है, ठीक। तो आप खाके शिफा को जरूर रखें, जो सजदे की जगह है उसकी अपनी एक तकद्दस है ना जी जी, इखलाकी तौर पर मोरली, तो आप उसको भी कवर रखने की कोशिश करें, अगर शैतान आकर वहां नमाज पढ़ता है तो ये तो ठीक है। और एक और जो आप वो हिंदुओं का जैसे वो खाने का हो रहा था कि जैसे किसी ने क्वेश्चन आपसे किया था कि वो खा सकते हैं या क्या, तो मेरा भी एक सवाल है इसमें से रिलेटेड के वो जो पैक होता है, कंपनी पैक होता है, इंडिया लिखा हुआ होता है या वहां से आ रहा है, इंडियन स्टोर से हम बाय कर रहे हैं, तो मौलाना लोग कहते हैं कि अगर पैक है तो खा सकते हैं, तो कभी कभी शक होता है कि पैक तो है, पता नहीं किस हाथों से उन्होंने बना के पैकिंग की होगी, वो कहते हैं कि बड़ी मशीन से अगर पैक होके बड़ी क्वांटिटी में आ रहा है तो आप खा सकते हो, आप यूज कर सकते हो, जैसे चौड़ा वगैरह बहुत सी चीजें वहां से आती है ना, तो पता नहीं आप बताइए कि सही है या नहीं है। देखिए जो लुकमा है ना उसके बारे में बहुत केयरफुल होने की जरूरत है जी, जी, आप अगर अवॉइड करें, क्योंकि जब मेरा ऐसा इंटरेक्शन होता है तो मैं तो एहतियात ही करती हूँ, एहतियात जी, एहतियात बिल्कुल, हाँ, ऐसी चीजों को घर में भी बच्चे जाहिर सी बात है हम कितना कंट्रोल करें, तो कोशिश ये होती है कि फिर उसको जो है वो ऐसे ही लोगों को जो इन चीजों को माइंड नहीं करते मैं तो बता देती हूँ। मैं वैसे आपके साथ एक शेयर कर रही हूँ कि देखें ये ऐसी ऐसी चीज है, अगर आप माइंड ना करें तो बिल्कुल सही कह रही हैं, सही कह रही हैं, दिल नहीं मानता ना, पसंद भी करते हैं, अच्छी भी लगती है, किरायत आ रही होती है, हाँ, उन्हें बेवकूफ लगते हैं कि खा लेती क्या था इतनी मजे, मगर मैंने सुना था मौलाना से, क्योंकि अक्सर हमारे यहाँ आते भी हैं तो मैं भी उनसे क्वेश्चन करती रहती हूँ, तो उनसे यही पूछा तो कहते नहीं, जो पैक है, जो कंपनी पैक वो लोग भेज रहे हैं उससे आपको उससे कोई वो नहीं है,
कि क्या कहते हैं आप खा सकते हो जो पैक चीजें वहां से आती हैं। मैं ये नहीं कह रही कि ना खाएं, मैं कह रही हूँ एहतियात करें, एहतियात करें, बिल्कुल मुनासिब नहीं है ना। जी जी बिल्कुल ही मुनासिब, बिल्कुल हराम होना या मशकूक लुकमा होना भी, आपने सुना होगा लामा रदी जिन्होंने नहजुल बलागा मुरतब की है, जी जी उनकी वालदा ने उन्हें बहुत बहुत पाकीजगी के साथ पाला पोसा, यहाँ तक कि जब वो तलब इल्म के बाद उनके उस्ताद ने कहा कि आज आप खुतबा देंगे, तो जो शेख रजी हैं वो मिंबर पर जब खड़े हुए हैं और उन्होंने क्राउड देखा तो उन्हें एक भी इंसान नजर नहीं आया। वो हैरान हुए कि कैसे मेरे उस्ताद इन हैवानों के दरमियान खुतबा देते हैं। जी उन्होंने उसको वहीं पर तर्क किया, अपने उस्ताद के पास आए और उन्होंने फरमाया कि मैं तो यहाँ किसी भी इंसान को नहीं देख रहा, तो आपने मुझे किन लोगों में भेज, किस तरह की मखलूक में भेज दिया था। तो आपने फरमाया कि तुमने इतना हलाल और पाक तुम्हारा वजूद है कि तुम दूसरों की कसाफत को या उनकी कमी को देख रहे हो, फिर आपको एक लुकमा, एक लुकमा, एक मिनट आ रही हूँ, एक दो, एक लुकमा हराम नहीं, एक मशकूक लुकमा हमसाय के घर का वो शेख रजी को खिलाया, तो आपके सामने वो चीजें सारी जो हैं वो नॉर्मलाइज हो गई। एक लुकमा, एक लुकमा कितना असर रखता है ना। सही बात है। तो चलिए बहुत लेट तो नहीं हो रही है, मैं तो बहुत सारे ऐसी बातें करने के लिए तैयार रहती हूँ। आप एक क्विक क्वेश्चन है, आप ऑटिस्टिक बच्चों की और ये जो थोड़े एडीटी और होते हैं उनके लिए सब वाजिबात माफ नहीं है, नमाज रोजा वो सब साखत है ना, दे डोंट हैव टू डू इट। या एग्जैक्टली, बिल्कुल, लेकिन इट इज गुड टू टीच देम, यू नो। हाँ वो सही है, लेकिन क्योंकि मैं मेरे अपने हमारे फैमिली में भी है ना, तो मैं चाहती, मैं उसको कभी कभार जब वो बच्चा था बोलती थी कि देखो ये अल्लाह गार्डन में डालेगा यार ना ये, तो लेकिन अब तो बड़ा हो गया, अब उनकी अम्मी मतलब इतना ज्यादा वो नहीं करती है उसको पढ़ा, नमाज पढ़ाने की या रोजा रखने की, कभी कभार रखवा लेती है, लेकिन वैसे माशाल्लाह और घूम फिर रहा है, खा पी रहा है, बात बात कर रहा है, लेकिन मेंटली वो है ना ऑटिस्टिक, डाउन सिंड्रोम है। हाँ देखिये, ऐसे बच्चों को ना हम बिल्कुल नजरअंदाज ना करें कि इनके ऊपर साकित है तो कुछ बताना पढ़ाना समझाना नहीं है या अमल नहीं करवाना। अभी आपने शायद सुना होगा मैंने उन्हें ग्रेजुअली के आहिस्ता आहिस्ता जो है अकायद के बाब में, फिर उसके बाद मोहब्बत के बाब में लेकर आए, समझाएं और फिर वो मोहब्बत में आए, फिर उसके बाद उनसे जो भी अमल है नमाज की, अगर वो जो भी रकत पढ़ लेता है तो उसको इसमें आदत रखें, फिर अल्लाह की जात उसकी वो जो थोड़ी सी इबादत है उसे कबूल करने वाली, जितना जितना तो, कर सकते हैं। हाँ एग्जैक्टली, लेकिन दूर ना रखें कि इन पर साकित है, जजा सजा में नहीं है, यू नो इस तरह से तरबियत नहीं हो सकती। हम तो उम्मीद रखेंगे, हम एतकाद रखेंगे अल्लाह की जात पर कि खुदा उन्हें सेहत दे और वो हो सकता है बिल्कुल नॉर्मल भी हो जाए, है ना। जी जी ओके, थैंक यू सो मच, इंशाल्लाह जरूर आप नेक्स्ट ईयर हमारी तरफ आ रही हैं, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा जरूर, थैंक यू सो मच। मैं सबका बहुत बहुत जो है वो तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप सब लोग हमें जो है वो ज्वाइन करते हैं, और आलमा ज़किया बतूल साहिबा का भी बहुत ज्यादा कि वो इतना टाइम से ऊपर जाकर ऑलरेडी जो है आई थिंक 1 आवर हो गया है, हम लोग जो है वो ऊपर आ गए अपने टाइम से। थैंक यू सदफ, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, ये मेरी कजन होती है सदफ, बहुत ही मामू की बेटी है सदफ, थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा प्रोग्राम करवा रही हो माशाल्लाह, मैं एवरी वक्त सुनती हूँ इनका प्रोग्राम और माशाल्लाह क्या बहुत ही नाइस, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है इनके साथ। बहुत शुक्रिया आप सबका। तो अब हम अपने प्रोग्राम को जो है एंड करते हैं और आप बस दुआ करवा दीजिए, और एक स्पेशल दुआ के हमारे फूफीजाद भाई उनकी तबीयत ठीक नहीं है, सैयद अख्तर हुसैन रिजवी, उनके लिए भी दुआ करवा दें कि बीमारी कर्बला के सदक़े में मौला उनको जल्द से जल्द। अख्तर हुसैन रिजवी और उसके अलावा जहाँ जहाँ पर भी लोग बीमारी को फेस कर रहे हैं, खुदा उन सबको शिफाए कामिला और आजला तूले उम्र इनायत करे,
और कोविड 19 जो है पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ फैला हुआ है, खुदा उसके शर से सबकी जान माल को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, सबको विलायत करे, बिलखसूस जो शियाने हैदर कर्रार है, विलायत अली इब्न अबी तालिब के अंदर है, खुदावंदे करीम उन सबको इस कोविड 19 के शर से दूर रखे, सेहत सलामती के साथ रखे, और हम रायमी हमारी इस मुख्तसर सी इबादत को अपनी दरगाह में कबूल करे और ये सेशंस हमारे लिए ज़ादे राह आखिरत करार पाएं, और हम रायमी इसके तुफैल हमारे अंदर नीयतों की खालिसियत और अमल खैर को अंजाम देने का शौक और इश्तियाक और बढ़ जाए, और हमारा हर अमल इमाम जमाना अज्जलल्लाहु ताला फरजहू शरीफ की ज़हूर में ताजीर का सबब बने, हमें इस दुनिया में ज़ियारत चहारदा मासूमीन, आखिरत में शफ़ात चहारदा मासूमीन से हम किनार करें, हमारा जीना मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ, हमारा मरना मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ हो, परवरदिगार हमें शहादत नसीब फरमा, मेरे आका इमाम ज़माने ज़हूर में ताजील फरमा, और जब मेरे मौला ज़हूर फरमाए तो हमें हमारे बुजुर्गों और बच्चों समेत उनके असहाब और आवाम में जगह इनायत फरमा, इन्नका अला कुल्लि शैइन قدير محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم थैंक यू सो मच, इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट ट्यूसडे आपसे मुलाकात होगी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा इंशाल्लाह ताला, ओके इंशाल्लाह, जज़ाक अल्लाह, वी लव यू सो मच, लाफ़ेस जज़ाक अल्लाह खैर, इजाफा करे हम लोग को तौफीक दे, हम लोग सबब शायान शायान मेरा मोबाइल उठा देना और मैं जूतियां भी शायद नीचे